أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما دخلوا على يوسف آوى إليه أخاه قال إني أنا أخوك فلا تبتئس بما كانوا يعملون. فلما جهزهم بجهازهم جعل السقاية في رحل أخيه ثم أذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون. قالوا وأقبلوا عليهم ماذا تفقدون؟ قالوا نفقد صواع الملك ولمن جاء به حمل بعير وأنا به زعيم. قالوا تالله لقد علمتم ما جئنا لنفسد في الأرض وما كنا سارقين. قالوا فما جزاؤه إن كنتم كاذبين؟ قالوا جزاؤه من وجد في رحله فهو جزاؤه كذلك نجزي الظالمين. ولما دخلوا على يوسف آوى إليه أخاه. برادران يوسف کی دوسری آمد مصر میں حضرت یوسف علیہ السلام کی خدمت میں. ولما دخلوا اور جب وہ داخل ہوئے علی یوسف یوسف علیہ السلام کے پاس یوسف علیہ السلام کے پاس مصر میں جب دوبارہ پہنچے غلہ لینے کے لیے. آوا الیہ تو پناہ دی اپنے پاس یوسف علیہ السلام نے اخاہو اپنے بھائی کو. قالا ارشاد فرمایا انی بے شک میں انا اخو کا آپ کا بھائی ہوں. فلا تب تئس آپ غم نہ کھانا غم زدہ نہ ہونا. بما کانو یعملون جو اعمال انہوں نے کیے ہیں ان اعمال کی وجہ سے آپ غم زدہ نہ ہونا. حضرت یوسف علیہ السلام کے بعد کے پاس جب یہ برادران دوبارہ مصر میں غلہ لینے کے لیے حاضر ہوئے اور یوسف علیہ السلام نے پہلے یہ شرط لگائی تھی کہ جب دوبارہ تم آؤ گے تو ایک اور جو تمہارا بھائی ہے چھوٹا اسے بھی ساتھ لے کے آنا. اور عرض کیا تھا کہ وہ یوسف علیہ السلام کا سگا بھائی تھا یعنی حقیقی ماں شریک باپ شریک اس کو حقیقی کہتے ہیں. اور یہ جو باقی 10 تھے یہ یوسف علیہ السلام کے علاتی بھائی تھے یعنی باپ شریک تھے ان کی والدہ الگ تھی. تو یوسف علیہ السلام نے چونکہ پہلے تفتیش کی تھی کہ آپ کون ہیں کہاں سے آئے ہیں کتنے لوگ ہیں کتنے بھائی ہیں تو وہ ساری تفسیر انہوں نے بتا دی تھی کہ ہمارا ایک بھائی بچپن میں گم ہو گیا تھا جس کا نام یوسف تھا ایک اس کا بھائی اور ہے جو گھر میں ہی ہے ابا جان کے پاس رہتا ہے. تو یوسف علیہ السلام نے فرمایا تھا کہ اچھا آئندہ جب آؤ گے تو اسے لے کے آنا تو اس کا غلہ تمہیں وہ آئے گا تو تب ملے گا ورنہ نہیں ملے گا. تو یہ اللہ تبارک تعالیٰ کی جانب سے ایک اور بڑا امتحان تھا حضرت یعقوب علیہ السلام کا. تو اس طلب پر پھر انہوں نے آ کر حضرت یعقوب علیہ السلام کو تیار کیا کہ آپ چھوٹے کو ہمارے ساتھ بھیجیں اور اس کا نام بنیامین تاریخ کی کتابوں میں مفسرین نے نقل کیا ہے کہ اس کا نام بنیامین تھا
कि इसे भी आप हमारे साथ भेजें, हम इसके लिए भी गल्ला लेकर आएंगे। और वो मिस्र में जिस बादशाह के पास हम जाते हैं वो गल्ला देता है, बहुत अच्छा और बहुत एहसान करने वाला और नेक और बहुत मुनसिफ मिजाज और बड़ा अखलाक वाला और मेहमान नवाज आदमी है। तो हमें उम्मीद है कि वो गल्ला भी देगा और एहसान भी करेगा, इज्जत भी करेगा। चुनाचे हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने भेज दिया, बड़े अहद और पैमान के साथ बिन्यामीन को भेजा कि इसे तुम वापस लेके आना, कहीं कोई शरारत न करना, कोई ज़ाया ना हो जाए, हाँ कोई अल्लाह की तरफ से कोई आफत आ जाए तो अलहदा बात है। वो सारी नसीहतें की जो एक बाप अपनी औलाद को रुख्सत करते वक्त किया करता है कि भाई मुख्तलिफ दरवाज़ों से दाखिल होना, एक दरवाज़े से ना दाखिल होना, कहीं कोई ऐसा ना हो नज़र बद लग जाए। जिस तरह से याकूब इस्लाम ने नसीहत की थी उसी तरह से पैरवी और फर्माबरदारी करते हुए, उसी तरह से मुख्तलिफ दरवाज़ों से दाखिल होते हुए यूसुफ अलैहिस्सलाम के पास पहुँच गए। यूसुफ अलैहिस्सलाम के पास पहुँच गए, इत्तला दी गई कि मिस्र दोबारा से जो है किनान से वो काफ़िला आया है भाइयों का, और उनके साथ जो छोटा भाई जो पहले नहीं आया था वो भी आया है। अब यूसुफ अलैहिस्सलाम ने बाहर से आने वाले जो मेहमान होते थे उनका इकराम किया ही करते थे, तो इनका भी इकराम किया, रात रहाइश का इंतज़ाम भी किया करते थे। बाहर से आने वालों का शाही इंतज़ाम होता था, खाने का इंतज़ाम होता था, रिहाइश दी जाती थी। तो इन सब को दो दो को एक एक जगह पर रखा, तो चूंकि वो 10 थे, दो दो को सबको एक जगह पर रखा तो बिन्यामीन अकेले रह गए। तो ये अकेले रह गए, छोटे भी थे, तो इनको अपने साथ ले लिया। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने साथ ले लिया। इस पर बरादरान खुश भी हुए कि देखो बादशाह है और कितनी इज्जत इसने दी है हमें, और हमारे भाई को अपने कमरे में सुलाया है और अपने साथ रख लिया है, तो ये एक बड़े एज़ाज़ और इकराम और ताज़ीम की बात थी। जब अलहदा यूसुफ अलैहिस्सलाम चाहते ही थे कि खलवत में आ जाए तो मैं इससे कुछ बात करूँ, जब अलहदगी हो गई खलवत में आगे, तो फिर यूसुफ अलैहिस्सलाम ने फौरी अपना तारुफ करा दिया कि मैं आपका भाई यूसुफ हूँ, और सारी बात बता दी। जब सारी बात बता दी, वाले साहब के हाल अहवाल सारे दरियाफ्त किए, कैसे हैं, क्या हुआ, तो वो यूँ समझे कि एक तवील ज़माने के बाद जब दो भाई बिछड़े हुए आपस में मिले तो क्या कुछ कैफियत होंगी, और वो सारी कैफियत उस जगह पर आपस में गुफ्तगू होती रही। और फिर चूंकि हज़रत बिन्यामीन ने जो छोटे थे उन्होंने यूसुफ अलैहिस्सलाम के सामने इन भाइयों की और कुछ ज़्यादतियों का भी तज़किरा किया कि आपके बिछड़ने के बाद मेरे साथ और भी इनकी ज़्यादतियाँ हैं, और यूँ भी रिवायात में आता है कि मैं इनके साथ रहना भी नहीं चाहता लेकिन मजबूरी है, वाले साहब भी बूढ़े हैं, ज़ौफ में आ चुके हैं, लिहाजा मुझे अगर आप अपने पास रोक लें, यहाँ रोकने की कोई तदबीर कर लें, तो अब ये जो रोकने की तदबीर है वो रोकने की तदबीर हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपनाई, और ये रोकने की तदबीर भी बइज़्निल्लाह अल्लाह के हुक्म से थी, और इसलिए कि हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम का एक और इम्तिहान अभी बाकी था। तो ये इम्तिहानात का सिलसिला है, पैगंबरों को अल्लाह पाक इस तरह से आजमाया करता है, आजमाइशों में और मसाइब से गुजारा जाता है दरजात की बुलंदी के लिए। तो यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने भाई को कह दिया, वलम्मा दखलु अला यूसुफ़, जब यूसुफ अलैहिस्सलाम के पास पहुँचे सब के सब भाई, तो आवा इलैहि अखाहु, यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने हकीकी भाई को, थे तो सारे के सारे भाई, क्या तर्जमा करेंगे, अपने हकीकी भाई यानी माँ शरीक बाप शरीक जो भाई था बिन्यामीन उसको, और बाकी क्या थे, वो अल्लाती भाई थे, तो अखाहु से मुराद यहाँ पर गया है हकीकी भाई, हकीकी भाई को ठकाना दिया। वकाला, और फरमाने लगे, इन्नी अना अखू का, मैं आपका सगा और हकीकी भाई हूँ, फला तब तईस, आप गमजदा न होना, बीमा कानू या अमलून, जो कुछ इन्होंने बदसलूकियाँ की हैं आपके साथ भाइयों ने, उससे आप गमजदा न होना। अब हम आपको रोकने की तदवीर करते हैं, यानी यूँ भी आया कि उन्होंने कहा कि मुझे आप अपने पास रोक लें, तो यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कहा मैं कैसे रोकूंगा, इसलिए कि रोकूंगा तो जुल्म शुमार किया जाएगा। तो मिन जानिबिल्लाह ये तदबीर सामने आई, वलम्मा जहज़हुम, जब यूसुफ अलैहिस्सलाम ने उनका सामान तैयार करवाया यानी ले जाने के लिए
ظاہر ہے 10-11 افراد ہیں تو 11 افراد کے لیے غلے کا جو سامان تیار کروانا تھا اپنے ملازموں سے کہا، انہوں نے سامان تیار کرا دیا۔ ولم فلما جہزہم، جب یوسف علیہ السلام نے ان کو دے دیا بجہازہم ان کا سامان، سامان تیار کرا کر انہیں دے دیا، تو جعل سقایتا، رکھ دیا ایک سقایہ، سقایہ ایک پیالہ رکھ دیا، فی رحل اخیہ، اپنے بھائی کے سامان میں۔ سقایہ کہتے ہیں پانی پلانے کا برتن جس میں پانی پلایا جاتا ہے، تو یہ ایک شاہی پیالہ تھا اور وہ پیالہ جو ہے وہ ایک مہنگا تھا، وہ رکھوا دیا، فی رحل اخیہ، اپنے بھائی کے برتن میں رکھ دیا، یعنی رکھوا دیا، جو ملازمین تھے ان ملازمین سے کہلوا کر ایسا کروا دیا۔ یہ یہاں سے رخصت ہو گئے اور قافلے کو رخصت کر دیا۔ ابھی صرف اور صرف چھوٹے کو پتہ ہے، بنیامین کو، کہ یہ جو بادشاہ ہے جس نے ہمیں غلہ دیا ہے اور جس سے ہمیں مل کے آیا ہوں، یہ میرا بھائی ہے، لیکن یہ بات راز میں رکھنے کی ہے اور اپنے حد تک ہے، اس کو ابھی میں بھائیوں کو نہیں بتا سکتا ہوں، اس لیے کہ یوسف علیہ السلام نے منع کیا تھا۔ یہاں سے جیسے ہی نکلے، ثم اذن مؤذن، تو شاہی دربار سے جب باہر نکلے اور تھوڑے سے آگے گئے تو ثم اذن، پیچھے ایک شخص دوڑتا ہوا گیا اور اس نے جا کے آواز دی، ثم اذن، اذن اذان دی، آواز دی، اذن کا معنی ہوتا ہے اعلان کرنا۔ اذن مؤذن، ایک مؤذن نے، مؤذن کو مؤذن اسی لیے کہتے ہیں، اعلان کرنے والا، وہ نماز کے لیے اعلان کر رہا ہوتا ہے۔ ثم اذن مؤذن، ایک اعلان کرنے والے نے اعلان کیا، یا ایک اطلاع دینے والے نے اطلاع دی، یا ایک آواز لگانے والے نے آواز لگائی۔ کیا آواز لگائی؟ ایتھا العیر، اے قافلے والو، انکم لسارقون، کہ بے شک تم میں سے کوئی چور ہے، انکم لسارقون، تم چور ہو، تم میں سے کسی نے چوری کی۔ اب یہ یوں سمجھیے گا کہ اب یہ وہ نظام شروع ہو رہا ہے کہ حضرت یعقوب علیہ السلام کا سارا خاندان ارض شام سے مصر میں منتقل ہونے والا ہے، اس کے لیے انتظامات بن رہے ہیں۔ بات سمجھ میں آئی جی؟ یاد ہوگا کہ پیچھے بات آئی تھی کہ للسائلین، اس میں کیا ہے، لقد کان فی یوسف و اخوتہ آیات للسائلین، یہ قصہ یوسف میں اور برادران یوسف، یوسف علیہ السلام کے بھائیوں کے قصے میں نشانیاں ہیں، کئی نشانیاں ہیں سوال کرنے والوں کے لیے، اور سوال کرنے والوں میں سے ایک سوال یہ تھا کہ یہ یعقوب علیہ السلام کا خاندان جو ہے نا شام سے مصر میں کب کیسے منتقل ہوا۔ تو اب یہ اس سوال کا جواب آ رہا ہے، اور اس خاندان کی منتقلی کا قصہ، اور اس خاندان کی منتقلی کا ایک پروگرام ہے یہاں پر۔ اور پھر بات وہ اچھی طرح سے ذہن نشین فرمائیے کہ یہ کوئی تقدیری، یہ کوئی اتفاقی باتیں نہیں ہیں، یہ سب کے سب معاملات تقدیر کا حصہ ہیں، یہ تقدیر ہے، یہ من جانب اللہ طے ہے، یہ ایسے ہونا ہے، یہ اللہ پاک کے یہاں طے ہے کہ یعقوب علیہ السلام کو شام سے مصر میں منتقل ہونا ہے، اور اس شاہی خاندان کو اس عزت کے ساتھ یہاں لایا جائے گا، لیکن جتنی بلند عزت ملتی ہے اس عزت کی پہلے کچھ قیمت مصائب کی صورت میں دینی پڑتی ہے۔ نہیں سمجھے بات؟ مصائب کی صورت میں کچھ قیمت دینی پڑتی ہے بھائی، سمجھے نا؟ تو اس لیے بلندیاں اس دنیا کے اندر، عروج اور بلندیاں ہمیشہ مصائب کے بعد، تکلیفوں کے بعد، شرط یہ ہے کہ ان مصائب پر آدمی صبر کرے تو پھر آدمی کو بلندیاں ملتی ہیں، سمجھے؟ ہوائیں تیز تند ہوائیں چلتی ہیں تو عقاب تو خود اوپر اڑاتی ہے نا ہوائیں، سمجھے؟ وہ تو اوپر اسے اڑاتی ہیں۔ تو اس لیے اس سے انسان کو گھبرانا نہیں چاہیے، مصائب کا آنا یہ کوئی ناکامی کی دلیل نہیں ہوتی، مصائب کا آ جانا، پریشانیوں کا آ جانا کوئی ناکامی کی دلیل نہیں ہوتی ہے۔ اسباب کا ایک دم سے آدمی کی زندگی سے اسباب کا نکل جانا، خالی ہاتھ ہو جانا، تہی دامن ہو جانا، یہ کوئی ناکامی کی دلیل نہیں ہوتی بھائی۔ یہ جس چیز کو آپ آج کامیابی ناکامی سمجھ بیٹھے ہو، یہ معیار ہی غلط ہے،
इस पर मुझे वो बात याद आ गई है, कबीला बनु नजीर वाली। जानते हो बनु नजीर वाले कौन थे? कहाँ थे? मदीना में जो आबाद थे। ये कौन लोग थे? ये हजरत हारून अलैहिस्सलाम की औलाद में से थे, और ये हिजरत करके आए थे शाम से नबी आखिर जमान का इस्तकबाल करने के लिए। पता चला था कि ये यसरब है और ये हमारी किताबों में आए, ये बड़े आलिम लोग थे, कि ये यहाँ आएगा और यहाँ इसकी हिजरत गाह है और अंसार के फजाइल इतने हैं, इतने फजाइल, लिहाजा हम अंसार बनेंगे। पहले से आगे बैठ गए थे बनु नज़ीर, और पुराने आबाद थे, जरगर कबीला था ये, समझे ना, सुनार के काम करते थे, बड़ी शानदार इनकी माश थी, अक्सर अंसार इनके मकरूज रहते थे। लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की जब बेअसत हुई, हिजरत हुई, बेअसत हुई तो बात तो पता चली गई थी, मक्का में बेअसत हुई तो बात तो मदीना में यसरब में भी पहुंची गई थी, लेकिन इनको तरद्दुद था कि वो तो हमारे खानदान से आया नहीं, तो बनू इस्माइल से आया है, बनू इसराइल से नहीं आया। ये हसद खा गया उनको। और फिर जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत करके मदीना तशरीफ लाए तो आपकी खिदमत में आए, करीब आए, देखा, परखा, जांचा, निशानियां तो पाई जा रही हैं, लेकिन अंदर हसद, ये हसद ऐसी बदतरीन बीमारी है, कोई काम आपको नहीं करने देगी। इस हसद ने नहीं आने दिया ईमान लाने के लिए, नहीं, क्यों, ये हमारे खानदान का नहीं है। अच्छा, फिर अजीब बात, जब मारका बदर हुआ ना, और बदर में मुसलमानों को बहुत बड़ी कामयाबी हुई और निहत्ते थे मुसलमान, और उस निहत्ते होने की हालत में अल्लाह ने मुसलमानों को फतह अता फरमाई और 1000 के लश्कर पर अल्लाह ने गालिब फरमाया और हर किस्म का सामान असलहा उनके पास मौजूद था, काफिरों के पास, मुशरिकीन के पास, तो अल्लाह ने मुसलमानों को गालिब फरमाया। तो अब ये जो बनु नज़ीर थे, इनके दिल में वो जो तरद्दुद था वो ख़त्म हो गया और बात यकीन की तरफ आ गई कि वाकई ये रसूल है। चलो ठीक है, हमारे ख़ानदान का नहीं है लेकिन है रसूल, तो ओ करीब आ गए। अच्छा, अभी करीब आ गए लेकिन बात पक्की नहीं हो गई हुई कि अगला साल ओहद का मारका हुआ, ओहद में मुसलमानों को शिकस्त हो गई। जब शिकस्त हो गई तो फिर वापस चले गए। नहीं भाई, ये मसला सही नहीं है, अगर ये सच्चा नबी होता तो ये शिकस्त क्यों होती, इसके दंदान क्यों शहीद होते, इसका चच्चा क्यों शहीद होता, इसके 70 साथी क्यों शहीद होते। तो जो सोच है ना, वो सोच ही गलत थी। जिस चीज को आपने हक और बातिल के परखने का मेयार समझ लिया है, वो मेयार ही तुम्हारा गलत है भाई, वो मेयार ही गलत है। आज दुनिया में भी हमने भी हक और बातिल के परखने का मेयार ये समझ लिया है, जिसके पास दुनिया के असबाब हैं ये हक पर है जी, ये हक पर है तो बड़ा काम है, और जो गरीब है जिसके पास कुछ नहीं है तो वो तो नहीं है। अगर भाई ये हक पर होता तो अल्लाह इसको देता। इसका मतलब ये हुआ कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो फ़कर की ज़िंदगी गुजार के चले गए, बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु तो फ़कर की ज़िंदगी गुजार के चले गए। तो क्यों बेहुदा मेयार बनाए हुए हमने हक और बातिल के परखने के मेयार? माल और दौलत, दुनिया की कामयाबियाँ और नाकामियाँ नहीं हुआ करती। ये मसाइब दुनिया में किस चीज़ के लिए आते हैं? अशद्दुल बलाए अल अंबिया सुम्मल अमसल सुम्मल अमसल, सबसे बड़े मसाइब नबियों पर, फिर जो नबियों के करीब, फिर जो उनके करीब, फिर जो उनके करीब, उन पर। इसलिए हमारे मेयार गलत हैं, अपनी अपनी नजरियात, अपनी सोचों को दुरुस्त किया जाए, अपने नजरियात की इसलाह की जाए भाई। तो ये इम्तिहान बहुत बड़ा, याकूब अलैहिस्सलाम का फिर इम्तिहान आने वाला है। आगे मैं याकूब अलैहिस्सलाम का खत जिक्र करूंगा, उससे आपको अंदाजा होगा इस इम्तिहान का। तो ये इन्नकुम लसारिकून, क्या कहा, तुम में से कोई चोर है? अब इन्नकुम लसारिकून का मतलब ये नहीं है कि तुमने अभी चोरी की है, नहीं, मुमकिन है किसी वक्त तुम में से किसी ने चोरी की हो, और ये एक जाहिरी सूरत बन रही है
قالوا واقبلوا عليهم ماذا تفقدون, वापस पलट के उन्होंने देखा बरादरान ने, 10 अफराद 10 के 10 एकदम से बोल पड़े, क्या हुआ भाई, क्या गुम हुआ तुम्हारा? واقبلوا عليهم, متوجہ ہوئے ان کی طرف, ماذا تفقدون, کیا گم ہوا تمہارا, کیا گم ہو گیا ہے؟ قالوا, انہوں نے جواب دیا جو ادھر سے بادشاہ کی طرف سے نمائندہ آیا تھا, نفقد سواع الملك, نفقد, ہم گم پا رہے ہیں, سواع الملك, بادشاہ کا پیمانہ, شاہی پیمانہ جس کے ذریعے سے غلہ ناپا جاتا تھا, وہ پانی پینے کے بھی کام آتا تھا اور ناپ کے بھی کام آتا تھا, وہ ہم گم پا رہے ہیں, اور شاہی انعام مقرر ہے, ولمن جاء به حمل بعير, جو اس کو لے کر آئے گا اس شاہی پیمانے کو دریافت کر کے لائے گا, بازیاب کرے گا, اس کو کیا ملے گا؟ حمل بعير, ایک اونٹ کا سامان ملے گا اس کو, ایک اونٹ کے بوجھ جتنا غلہ اس کو ملے گا, وانا به زعيم, اور میں اس پر ضامن ہوں. اس سے پتہ چلا ہے کہ انعام مقرر کیا جا سکتا ہے کسی کام پر, جیسے یہاں پر انعام مقرر کیا, اور دوسرا کوئی ضمانت بھی دے سکتا ہے ایسے معاملات میں, ضمانت بھی ہے. قالوا تالله, انہوں نے کہا, اللہ کی قسم, تالله, اللہ کی قسم, لقد علمتم, تم جانتے ہو بھائی, ما جئنا لنفسد في الارض, تم جانتے ہو ہم اس لیے نہیں آئے کہ ہم زمین میں فساد پھیلائیں, ہم فساد کے لیے تھوڑے ہی آئے ہیں. عجیب عجیب کلمات ہیں, بڑا غور فرمائیے گا ذرا, کہ یہ کہا تم جانتے ہو کہ ہم یہاں کیوں آئے ہیں, ہم تو غلہ لینے کے لیے آئے ہیں, اور ظاہر سی بات ہے کہ شاہی خاندان ہے, اور ظاہر سی بات ہے کہ آپ کے خزانوں سے ہم نے غلہ وصول کیا ہے, اور آپ کے پاس حراسہ, چوکیداری, ہر طرح کا نظام حفاظت کا موجود ہے, اور وہاں سے کیسے ممکن ہے کوئی چوری کرے, کیسے ممکن ہے؟ دور دور تک نگرانی ہوتی ہے, ہر ہر چیز کو جانچا جاتا ہے, پرکھا جاتا ہے, ایک ایک چیز کو جانچا جاتا ہے, آدمی باہر ہوتے ہیں, غلہ ان کا اندر ناپا جاتا ہے, تولا جاتا ہے, وہاں سے ملازم اٹھا کے باہر لا کے دیتے ہیں, کیسے ممکن ہے یہ؟ اور دوسری بات یہ کہ لنفسد فی الارض, ہم کوئی فساد کے لیے تھوڑے ہی آئے ہیں, یہ تو نہیں کہا کہ لنفسد فی الارض, ہم اس لیے نہیں آئے کہ ہم چوری کریں, نہیں, لنفسد فی الارض, پتہ یہ چلا تفسیر روح المعانی میں علامہ علوسی رحمت اللہ لکھا ہے, یہ لفظ ذکر کر کے اشارہ اس بات کی طرف کیا کہ چوری کرنا زمین میں فساد پھیلانے کے مترادف ہے. چوری کرنا کیا ہے؟ فساد پھیلانا ہے. ڈکیتی سراسر فساد ہے. یہ تو پیچھے سورۃ المائدہ میں ڈکیت کی سزا آئی ہے, ڈکیت کی سزا, ان الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الارض فسادا ان يقتلوا او يسلبوا او تقطع ايديهم وارجلهم من خلاف او ينفوا من الارض. ڈکیتوں کی کیا سزا ہے جو, اچھا ان ڈکیتوں کو یہ کیا کہا گیا, يحاربون الله ورسوله, یہ اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ جنگ کر رہے ہیں. ڈکیت تو یہ کوئی ہلکا کام کر رہا ہے کیا؟ یہ کوئی ہلکا جرم ہے؟ اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ جنگ کر رہا ہے. یحاربون اللہ ورسولہ ویسعون فی الارض فسادا, زمین میں فساد مچا رہا ہے. ان یقتلوا, قتل کر دیا جائے ان کو. یسلبوا, سولی پہ لٹکایا جائے. او تقطع ایدیہم وارجلہم من خلاف, اور ان کو خلاف سے ہاتھ پاؤں کاٹے جائیں. او ینفوا من الارض, اور ان کو جلا وطن کیا جائے. چار سزائیں قرآن نے ذکر کی, چار سزائیں. اگر انہوں نے قتل بھی کیا, مال بھی لوٹا, دونوں کام کیے, موبائل بھی چھین لیا, مار بھی دیا آدمی کو, گاڑی بھی چھین لی, مار بھی دیا, دونوں کام کیے, تو کیا سزا ہے؟ قتل بھی کیا جائے گا, سولی پہ بھی لٹکایا جائے گا. 3 دن تک اسے سولی پر لٹکایا جائے تاکہ عبرت کا نشان لوگوں کے لیے بنے, پتہ چلے کہ یہ ایک ڈکیت کی سزا ہے. یہ فساد فی الارض, یہ زمین میں فساد پھیلانے والے کی سزا ہے. یہ اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ جنگ کرنے والے کی بدترین سزا ہے, تاکہ لوگوں کی جان بھی محفوظ ہو سکے اور لوگوں کا مال بھی محفوظ ہو سکے. سمجھے جی؟ اللہ اکبر. اور اگر صرف قتل کیا ہے انہوں نے تو قتل کیے جائیں گے, اور اگر صرف مال لوٹا ہے, قتل نہیں کیا ہے, مال صرف لوٹا ہے, تو پھر ہاتھ پاؤں کاٹا جائے گا. چور کا تو صرف ہاتھ کاٹا جاتا ہے, ڈکیت کا ہاتھ پاؤں دونوں کاٹے جائیں گے. سمجھے جی؟
पता चले ना ये फसाद फिल अर्ज है, ये अल्लाह और उसके रसूल के साथ जंग कर रहा है, इसका हाथ भी कटेगा इसका पैर भी कटेगा, एक हाथ सीधा हाथ उल्टा पैर। और इसी तरह से अगर इसने क्या किया, कत्ल भी नहीं किया, माल भी नहीं लूटा, सिर्फ डराया धमकाया, बस डराया धमकाने तक बात पहुंची, अगला कोई दूसरा आदमी आ गया कि भाग गए, समझे जी, तो उस पर अगर पकड़े गए तो युनफौ मिनल अर्ज, जला वतन कर दिया जाएगा। अब इसमें इमाम शाफई रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं युनफौ, कुरान कहता है उसको युनफौ मिनल अर्ज, औजल कर दिया जाए, हटा दिया जाए यहां से, हाँ निकाल दिया जाए वहां से। इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं मुल्क बदर कर दिया जाए, इमाम हनीफा रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं जेल भेज दिया जाएगा जब तक तौबा नहीं करेगा। तो इंसान की जान, इंसान का माल काबिल एहतराम है, और जान का तहफ्फुज और माल का तहफ्फुज ये हुकूमत वक्त की जिम्मेदारी है, ये रियासत की जिम्मेदारी है, जान का तहफ्फुज, माल का तहफ्फुज, दीन का तहफ्फुज ये जिम्मेदारी है भाई। ये सूरतुल बकरा में बड़ी तफसील से ये मजामीन आ चुके हैं, किसास के अहकाम इसीलिए तो हैं ताकि जान का तहफ्फुज हो सके। और इसी तरह से जनाब चोर के हाथ काटे जाएं, डकैत के हाथ पांव काटे जाएं, डकैत की सजा इसीलिए मुकर्रर की गई। तो अल्लाहु अकबर, कहा के क्या गुम हुआ तुम्हारा, कालो नफ़क़िदु सुवा अल मलिकी, हम गुम पाते हैं बादशाह का प्याला, वलीमन जा भी हिमलु बईरिन व अना भी ज़ईम, कालू तल्लाही, उन्होंने कहा अल्लाह की कसम, लकद अलिम तुम जम जानते हो, मा जेना हम नहीं आए, लिनुफ़सिदा फिल अर्ध कि हम फसाद फैलाएं जमीन में, व मा कुन्ना सारिकीन, और नहीं हम कोई चोर हैं, पेशावर चोर नहीं है, हमारा काम चोरी करना थोड़ी है, हम तो नबियों की औलाद है। कालू, उन्होंने सवाल किया जो आया था यूसुफ अलैहिस्सलाम की तरफ से आने वाले लोग थे, उन्होंने कहा अच्छा फमा जज़ाउहू इन कुंतुम काज़िबीन, क्या बदला है तुम्हारा, फमा जज़ाउहू क्या बदला होगा, इन कुंतुम काज़िबीन अगर तुमने झूठ बोला हो तो, यानी अगर तुम्हारे पास से प्याला दरियाफ्त हो जाता है, सामान दरियाफ्त हो जाता है बादशाह का गुमा हुआ, तो क्या सजा होगी। कालू, उन्होंने कहा हमारे यहाँ सजा है हमारे दीन में, शाम में यानी याकूब अलैहिस्सलाम के दीन में ये सजा है, जज़ाउहू सजा ये है, मन वुजदफी रहरिही फहुआ जज़ाउहू, जिसके सामान से चीज दरियाफ्त होती है वही आदमी रख लिया जाता है, लिहाजा हम में से जिसके सामान से दरियाफ्त हो उसको अब रख ले, तसव्वुर भी नहीं था कि हमारे से ही दरियाफ्त हो सकता है। अच्छा यही कहलवाना चाह रहे थे वो लोग, यही बात कहलवाना चाह रहे थे, कदाली का नज़्ज़ ज़ालिमीन, और इसी तरह से हम जालिमों को बदला दिया करते हैं और जालिमों की यही सजा होनी चाहिए। खैर वापस बुला लिए गए सारे, चलो वापस आओ, शाही दरबार में सबके सबको बुला लिया गया और सबको बुला लिया गया और वहां पहुंचा दिया गया और सबके सामानों की तलाशी की बात आई। अब सबके सामानों की जब तलाशी की बात आई तो ये सब की सब बातें आगे खुद कुरान कह रहा है कि सब मिन जाने बिल्ला है, ये एक एक बात अल्लाह पाक की तरफ से रहनुमाई थी यूसुफ अलैहिस्सलाम को। अब एक सूरत थी के बराए रास्त उस छोटे के सामान को तलाश किया जाता, वहां से नहीं किया गया, पहले सब के सामान को तलाश किया गया, उधर से नहीं मिला, फिर बिल आखिर ये भी आता है कि कहा कि अच्छा भाई ठीक है नहीं है, फिर उन्होंने खुद कहा नहीं नहीं इसका भी देख लें आप, अपना शक दूर कर लें, नहीं नहीं इसमें नहीं होगा, नहीं भाई देख लो शक दूर कर लो आप, चलो देख लेते हैं। फबदा बिअवियतिहिम क़ब्ल विआई अखीही, फबदा तफ्तीश करना शुरू कर दी, तफ्तीश की तलाश करना शुरू किया, बिअवियतिहिम उनके सामानों को उनके थैलों को, क़ब्ल विआई अखीही अपने भाई के थैले से पहले पहले उनके थैलों को तलाश करना शुरू किया, थुम्मा फिर उसके बाद, इस्तखरजहा उसको निकाल लिया, मिन विआए अखी किसको, उस पैमाने को गुमे हुए को, मिन विआए अखी ही अपने भाई के पैमाने से और थैले से, कदालिका ये है बात, कदालिका किदनाल यूसुफ, इस तरह से हमने ये सब तदबीरें यूसुफ को सिखाई है कि कोई यूसुफ पर इल्जाम ना करे कि एक झूठा मुकदमा बनाया हालांकि चोरी नहीं की थी और मुकदमा बनाया। अल्लाह ने खुद यूसुफ अलैहिस्सलाम की सफाई दे दी, पीछे भी सफाई दी थी, यहां पर भी सफाई अल्लाह ने खुद दे दी,
कि ये हम इंतजाम कर रहे थे यूसुफ अलैहिस्सलाम के सारे खानदान का वहां से यहां लाने का और याकूब अलैहिस्सलाम के ऊपर इम्तिहानात का। मा कान लियाखुज अखाहु फी दीनिल मलिक इल्ला अन यशा अल्लाह, मा कान लियाखुज, नहीं थे यूसुफ अलैहिस्सलाम लियाखुज अखा के वो ले सके अपने भाई बिन्यामीन को फी दीनिल मलिक, बादशाह के कानून के मुताबिक, मिस्र के कानून के मुताबिक, इसलिए कि मिस्र में ये कानून नहीं था। मिस्र में कानून ये नहीं था कि चोर को रख लिया जाता है, अगर चोर से माल दरियाफ्त हो तो उस चोर को गुलाम बना दिया जाता है, ये यहां का कानून नहीं था, ये याकूब अलैहिस्सलाम के यहां का कानून था, शाम का कानून था। इल्ला अन यशा अल्लाह, मगर जो जो अल्लाह चाहे, नरफ़ऊ दरजात मन नशा, हम दर्जे बुलंद करते हैं जिसे जिसके हम चाहते हैं, वफ़ौक कुल्ली ज़ी इल्मिन अलीम, और हर इल्म वाले के ऊपर एक और इल्म वाला है। यानी यूसुफ अलैहिस्सलाम इंतहाई मुदब्बिर, इंतहाई फहम रखने वाले, इंतहाई समझदार इंसान, इसके बावजूद भी हमारी तदबीर की उन्हें फिर भी ज़रूरत पड़ती है, हमारी तदबीर की उन्हें फिर भी जरूरत पड़ती है। तो इंसान कितना ही कितना समझदार क्यों ना हो जाए, उसे वही की तालीमात की फिर भी जरूरत पड़ती है। तो ये एक समझाया जा रहा है कि एक शख्स बुलंद मकाम पर पहुंच जाए, बुलंद मनसब पर पहुंच जाए, दुनियावी इज्जत और जाह और मर्तब और मकाम उसे हासिल हो जाए, तब भी वो तालीमात इलाहिया का, अल्लाह की तालीमात का, अल्लाह की वही का फिर भी वो मोहताज रहता है। समझे जी, तो ये किस्सा ये बातें समझा रहा है, ये एक एक जुजी एक एक कानून इससे हमें समझ में आना चाहिए और सीखना चाहिए। अच्छा भाई, सामान तो निकल आया, अब क्या हुआ, एकदम से सारे हक्के वक्के हो गए, सबके चेहरों का रंग फक हो गया, ये क्या हुआ, और सबकी नजरें झुक गई। तो कालू कहने लगे, शिद्दत गम से इन यसरिक फकद सरक अखुल लहू मिन कब्ल, इसने चोरी की, फकद सरक अखुन, इससे पहले भी इसका भाई भी एक था, उसने भी चोरी की थी। हाँ जी, अब ये यूसुफ अलैहिस्सलाम सामने खड़े हैं और उनके सामने ये कह रहे हैं, ये भाई है, बिन्यामीन है, इसने चोरी की है, इसने प्याला इसके सामान से निकल आया है, और इसका एक भाई था पहले, उसका नाम यूसुफ था, उसने भी चोरी की थी। यूसुफ अलैहिस्सलाम ये सारा कलाम सुन रहे हैं, उन्हें तो नहीं पता ये यूसुफ है। यूसुफ अलैहिस्सलाम पर बचपन का एक इल्ज़ाम लगाया हुआ था इन्होंने ही, और वो 100% जानते थे कि वो इल्ज़ाम बेमाना और बेमकसद और मनगढ़ंत इल्ज़ाम है, लेकिन आज उस मनगढ़ंत इल्ज़ाम को इन्होंने दोहराया है। क्यों? अपनी जिल्लत और रसवाई छुपाने के लिए। समझे जी, अपनी जिल्लत और रसवाई को छुपाने के लिए। फासर रहा यूसुफ भी नफसी, यूसुफ अलैहिस्सलाम, चूंकि अल्लाह की तरफ से यही हुक्म था कि अभी इसका इजहार आपने नहीं करना है, दिल में कहा, फासर रहा यूसुफ, दिल में छुपाया यूसुफ अलैहिस्सलाम ने, वलम युब देहा लहम, उनके लिए जाहिर न किया उनके सामने, काला दिल में कहा, अन तुम शर्रम मकाना, बड़े गंदे लोग हो तुम, बड़े बुरे लोग। दिल में कहा, अजीब बात है, नहीं मेरे दिल में ख्याल है कि बड़े अजीब लोग हैं ये, बड़े बड़े गंदे लोग हैं, बचपन में ही मेरे ऊपर इल्ज़ाम लगाया और वो अब तक इनको याद है, वो इतना ज़माना गुजर गया और मुझे इन्होंने गोया कि मार दिया, कुएं में डाल दिया, और फिर भी वो गंदगी इनके दिल में अभी तक मौजूद है। अच्छा भाई ठीक है, वल्लाहु आलम बिमा तसिफून, अल्लाह ही खूब जानता है जो तुम करते हो, जो तुम बयान करते हो, कौन चोर है कौन नहीं है। कालो या अय्युहल अज़ीज़, अब जारी करने लगे, अब क्या किया जाए भाई, क्या किया जाए, इसलिए कि कानून तो यही है कि जनाब इसको बिन्यामीन को रोका जाएगा, इसलिए कि इसके पास से सामान दरियाफ्त हुआ है, इसको गुलाम बनाया जाएगा और इसको ले जाने की इजाज़त नहीं मिलेगी हमें, इसको गिरफ्तार कर लिया जाएगा। कालू कहने लगे, या अय्युहल अज़ीज़, बादशाह सलामत, मेहरबानी फरमाएं ए गवर्नर, ए सरबरा, इन लहू अबन शेखन कबीरन, इनके एक बाप हैं बूढ़े हैं, शेखन बूढ़े हैं, कबीरन बहुत बूढ़ी उम्र है, शेख कहते हैं बूढ़े को, कबीर मजीद ताकीद है, बहुत बूढ़े हो चुके हैं, और वो इनके पीछे गमजदा हैं, फखुज अहदना मकाना, लिहाजा आप ले लीजिए हमें, हम में से एक को इनकी जगह पर ले लीजिए, यानी हमें आप गुलाम बना लें, हम में से जैसे चाहें ले लें, इसको आप छोड़ें, इसलिए कि अब्बा जान जो है ना वो इनको
जो है ना वो बहुत गम होगा। इन्ना नराका मिनल मुहसिनीन, हम जानते हैं कि आप एक अच्छे आदमी हैं, रहम दिल आदमी हैं, और चूंकि इतने अरसे से हम आपके पास पहले भी आए अब भी आए, तो हमारा ये ख्याल है कि इसलिए कि वो अपने अब्बा के साथ रहता है और अब्बा को उससे खुशी होती है। इन्ना नराका मिनल मुहसिनीन, हम आपको एक नेक दिल रहम दिल ख्याल करते। काला माज अल्लाह, यूसुफ अलैहिस्सलाम ने फरमाया अल्लाह की पनाह भाई, अन्ना खुजा, हम लें इल्ला मन वजदना मता आना, मगर हम उसी को अपने पास रोकेंगे जिससे जिसके पास से हमने सामान पाया है। मन वजदना मता आना इंदहू, जिसके पास हमने सामान पाया। इन्ना इदन लज़ालिमून, अगर हमने ऐसा किया कि तुम में से किसी को रोका तो ये तो जुल्म हो जाएगा कि काम उसने किया, रोके किसी और को। हर तरह की जब जारी उन्होंने करके देख ली कि बात नहीं बन रही है, और ये तो यही कह रहा है कि नहीं मैं इसी को अपने पास रखूंगा, और मैं अर्ज कर चुका हूं कि ये इज़्ने इलाही था सारा कुछ, ये इम्तिहान था याकूब अलैहिस्सलाम का। फलमस्तयअसु मिन्हु खलसु नजिया, फलमस्तयअसु, जब वो मायूस हो गए, इस बात से मायूस हो गए कि नहीं भाई बिन्यामीन की खुलासी नहीं हो सकेगी। मिन्हु उससे, किस से, बिन्यामीन से, एक माना यह भी हो सकता है, या अजीज से मायूस हो गए, ये नहीं यूसुफ से कि नहीं भाई ये नहीं छोड़ेगा इसको। खलासु नजिया, अलहदा अलहदा बैठ कर सरगोशी करने लगे कि अब क्या किया जाए। काला कबीरुहुम, जो उनमें बड़ा था, समझदार जो था, उसने कहा अलम तअलमू अन्ना अबाकुम, तुम्हें नहीं पता अन्ना अबाकुम कि तुम्हारे अब्बा जी ने क्या कहा था। कद अखज़ अलैकुम मौसिकन, कि तुम्हारे अब्बा ने तुमसे वादा लिया था, मौसिकन वादा लिया था, मिनल्लाही अल्लाह का वादा, व मिन कब्लु मा फर्रतुम, और इससे पहले भी तुमने कोताही की है, फी यूसुफा, यूसुफ के मामले में भी, कि अब्बा ने कहा था कि इसको तुम जंगल में ले जाओगे और कि यह सनो भेड़िया खा जाए, और फिर तुम कुएं में डाल के आए और बाप को आके तुमने कहा कि भेड़िया खा गया, तो उस मामले में भी तुमने अब्बा को सताया है, अब ये दोबारा अब्बा को तकलीफ होगी इससे। लिहाजा फलन अब्रहल अर्दा, भाई मैं तो हरगिज यहां से नहीं जाऊंगा, चलो फलन अब्रहल अर्दा, मैं यहां ही रहूंगा, हत्ता यज़न ली अभी, यहां तक कि अब्बा मुझे हुक्म दे आने का, औ यहकुम अल्लाहु ली, या अल्लाह कोई फैसला फरमा दे, अल्लाह फैसला फरमा दे, या अल्लाह मेरी मौत का फैसला फरमा दे, या अल्लाह बिन्यामीन की खुलासी का फैसला फरमा दे। वहू खैरुल हाकिमीन, अल्लाह बेहतरीन फैसले करने वाला है। देखो अल्लाह की ज़ात आली पर फिर भी ईमान तो था ना, फिर भी भरोसा तो था, है ना, फिर भी भरोसा तो था, नबी की औलाद हैं आखिर, नबी के घराने में तरबियत पाने वाले लोग हैं, तो इसलिए यूसुफ अलैहिस्सलाम के मामले में पहले गम में हमें मुबतला किया अब्बा को, और अब दूसरा गम आ गया, अब मैं किस मुंह से अब्बा को शक्ल दिखाऊंगा, मैं तो नहीं जा सकता, ये भी यहां रहेगी। लिहाजा इरजिउ इला अबीकुम, दूसरी राय यह है कि तुम तो जाओ अपने अब्बा के पास, चूंकि ये सबसे बड़े थे और अब्बा ज्यादा इन्हीं से पूछते थे, यहूदा इसका नाम था, क्या मैं तो नहीं जा सकूंगा, मैं अपने अब्बा को शक्ल नहीं दिखा सकूंगा। इरजिउ, जाओ वापस अब्बा के पास। फकूलू, जाके कहा, कहो या अबाना, ए अब्बा जान, इन नबना का सरक, बेशक आपके बेटे ने चोरी की, इन नबना का सरक, अल्लाह अकबर, बेशक आपके बेटे ने क्या किया है, चोरी की है। वमा शहीदना इल्ला बिमा अलिमना, और हम नहीं गवाही देते, इल्ला बिमा अलिमना, मगर वही बातें जो हम जानते हैं, हम वही गवाहियां देते हैं जो हम क्या करते हैं, जानते हैं। वमा कुन्ना लिल्गैब हाफिज़ीन, और हम गैब की बातें नहीं जानते। अब हकीकत हाल क्या है, जाहिर यही है कि चोरी उससे साबित हो गई है, और अगर आपको यकीन नहीं है तो वस अलिल करिया, आप बस्ती वालों से पूछिए, अल्लती कुन्ना फीहा, जहां हम मौजूद थे, वल ईर अल्लती अकबलना फीहा, और जहां वो काफिला आया हमारे पास, यानी याकूआ मिस्र से लोगों ने आके हमसे कहा कि तुम्हें से कोई चोर है, उनसे आप पूछ लीजिए, वही नाल सादिकून, और हम बिल्कुल सच कह रहे हैं, ये जाके साफ साफ आप अब्बा जी को बताइए। चुनाचे ये रह गया यहाँ पर। अब तीन बातें हो गई, यूसुफ अलैहिस्सलाम का गम पहले का है, फिर ऊपर से बिन्यामीन यहाँ रुक गया, और ऊपर से फिर यहूदा भी रुक गया, यहूदा ने कहा मैं भी नहीं जाऊँगा, ये बड़ा वाला था, तो ये गोया कि अब तीन सदमे बन गए हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के लिए, तीन जुदाइयाँ, तीन बेटों की जुदाइयाँ, एक तो पहले से चल रही थी, दो और हो गई।
अल्लाह अकबर। तो दूसरा भी गोया कि बिन्यामीन है तो बादशाह ने गिरफ्तार कर लिया ना, तो अब बादशाह ने गिरफ्तार कर लिया तो अब बादशाह कब छोड़ेगा, दूसरा मुल्क है, क्या होगा क्या नहीं होगा, उसकी सजा क्या होगी कैसे होगा, क्या मालूम क्या हो सकता है उसके साथ। और तीसरा खुद आने से उसने इनकार कर दी। तो अब कुरान मकसूदी बात जिक्र करता है, मकसूदी बात यह है कि यकीनन वो वहां से आगे मायूस होके आगे और आकर याकूब अलैहिस्सलाम के पास कनान में शाम में आके सारा किस्सा और तस्करा जिक्र कर दिया। जब जिक्र किया तालबल सवलत लकुम अनफुसकुम अमरन फसबरन जमील, तो याकूब अलैहिस्सलाम ने कहा बल सवरत लकुम अनफुसकुम, वो उसी बात पर कयास किया जैसे पहले तुम लोगों ने भेड़िए वाला चक्कर किया था, इस वक्त भी कोई ऐसा ही चक्कर तुम लोगों ने किया है, घड़ लिया है तुम्हारे नफ्सों ने कोई मामला, फसबरन जमील, तो मुझे सबरी कर लेना चाहिए। बात समझे जी, बात समझे। तो ये बात वही होती है, ये बात वही होती है कि शेर आ गया, शेर आ गया और शेर आ गया। फिर किस्सा सुना है ना, तो जाहिर सी बात है कि पहले झूठ बोला है, झूठ बोला है, और एतमाद आदमी जब एतमाद जाया कर देता है तो दोबारा भी फिर आदमी समझता है कि शायद ऐसा ही हुआ होगा। तो याकूब अलैहिस्सलाम चूंकि आलिमुल गैब तो है ही नहीं, तो ये इसलिए अब भी यही ख्याल किया कि शायद कोई इसी किस्म का मामला तुम लोगों ने किया है, हालांकि अब मामला नहीं है, अब क्या है, हकीकत है। अब तो रुकना उनका हकीकत है, समझे जी। अब जो अब हकीकत हाल बता रहे हैं और ऐसा ही है, अब याकूब अलैहिस्सलाम के सामने जो बेटे कह रहे हैं दुरुस्त बात कह रहे हैं, लेकिन चूंकि एतमाद खो चुके थे पहले, लेकिन इसलिए कहा फसबरन जमील, बस मैं सबर ही करूंगा। लेकिन सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, अल्लाह के पैगंबर का तवक्कुल देखिए, असल्लाहु अन यातियनी बिहिम जमीआ, मुझे यकीन है अल्लाह पाक उन सब को लेकर आएगा मेरे पास, उन सब को, यूसुफ को, बिन्यामीन को, यहूदा को, तीनों को। असल्लाहु, असा की निस्बत अल्लाह की तरफ होती है तो यकीन के माना में होता है, असल्लाहु यकीन है मुझे, अन यातियनी बिहिम जमीआ, अल्लाह पाक उन सबको लेके आएगा। इन्नहु हुवल अलीमुल हकीम, इल्लत वजह क्यों, इसलिए कि अल्लाह तबारक तआला वो खूब जानता है कि वो कहां है, तीनों कहां हैं, कि तुमने अपनी तरफ से गढ़ा है या हकीकत है। अल हकीम, और उसकी हिकमत का तकाजा है, उसने मुझसे दूर किया है, ये किसी मेरे गुनाह की सजा नहीं है, उसकी हिकमत का तकाजा है, उसकी हिकमत का तकाजा है। सुभान अल्लाह, ये है बुलंद अखलाक। आपको याद होगा मैंने अर्ज किया था कि कसस अल अंबिया, कुरान मजीद में जो अंबिया के वाकयात आते हैं इनकी दो हैसियतें होती हैं, एक होते हैं अंबा और रसुल और एक होते हैं कसस अल अंबिया। अंबा और रसुल में क्या होता है, कौमों की अंबिया के साथ जो मुकालमे होते हैं वो जिक्र होते हैं। देखो नबी ने क्या दावत दी, कौम ने क्या कहा, फिर नबी ने क्या कहा, फिर कौम ने क्या कहा, फिर कौम ने आखिरी बात, फिर नबी ने आखिरी बात, फिर कौम ने ये कहा अजाब ले आ, फिर अल्लाह का अजाब आया, इसको कहते हैं अम्बा और रसुल। दूसरा होता है किससुल अम्बिया, एक किरदार समझा जाता है, तुम्हें ये किरदार अपनाना चाहिए, तुम्हें ये तवक्कुल अपनाना चाहिए जो याकूब अलैहिस्सलाम का तवक्कुल है, इसको कहते हैं किससुल अम्बिया। ये ऐसा नहीं है कि बस एक किस्से की किताब है, ये ऐसा नहीं है कि एक वाक्य की किताब है, ये ऐसा नहीं है कि बस यूसुफ अलैहिस्सलाम का। मेरे अजीज दोस्तों, बुजुर्गों, माँ और बहनों, ये एक एक हर्फ कुरान में वो बेमाना और बेमकसद नहीं होता। ये इतना लंबा किस्सा क्यों जिक्र किया, ये किरदार समझाया जा रहा है, मुझे और आपको एक किरदार की दावत दी जा रही है कि किसी बाप का बेटा मर जाए तो वो याकूब को याद रखे, किसी बाप के बेटे गुम हो जाएं तो वो याकूब अलैहिस्सलाम की सीरत को याद रखे। बेटे का मर जाना या बेटे का गुम हो जाना, बेटे का लापता और बिछड़ जाना, ये इस बात की हरगिज निशानी नहीं है कि बाप अल्लाह के नज़दीक मबगूज नापसंदीदा है, नहीं, रफ़े दराजात हैं, इम्तिहानात हैं, इम्तिहानात हैं। ये दुनिया दारुल इम्तिहान है, दारुल इम्तिहान है, नबियों को आजमाया गया है। सुभान अल्लाह।
कुर्बान जाए इन पैगम्बरों पर, इनकी इनकी सीरतों पर, इनके अखलाक और इनके किरदार। उन क्या खूबसूरत सीरत है इन नबियों की। हसल्लाहु अन यातियनी बिहिम जमीया, मुझे यकीन है मेरा अल्लाह इन सब को लेकर आएगा। इन्नहु हुवल अलीमुल हकीम, इसलिए वो खूब जानता है। और अगले अल्फाज सुनो तो सही, कुरान क्या कहता है, किस किन अल्फाज से अल्लाह ने यूसुफ और याकूब अलैहिस्सलाम के गम को, याकूब अलैहिस्सलाम के हुजन को, याकूब अलैहिस्सलाम की उस तकलीफ को किन अल्फाज से कुरान ने बयान किया, और किन अल्फाज से कुरान ने अपने अंदर जगह दी, और यूसुफ याकूब अलैहिस्सलाम का वो गम, वतवल्ला अन्हुम। ये सब बरादरान बैठे हुए, बेटे 10 बैठे हुए हैं, आज आए हैं कितने दिनों के बाद, मिस्र से आए हैं, जाहिर है मिस्र से आते आते वक्त लगता है। आजकल का जमाना तो था नहीं तेज रफ्तार सवारियों, पहले से इत्तला हो जाए कि ये हमारे साथ हादसा पेश आ गया है। सोचो तो सही, तसव्वुर तो करो कि एक आपके बेटे 4-6 बाहर कहीं निकले सफर में, दूसरे शहर में, दूसरे मुल्क में, वहां एक ऐसा हादसा पेश आ जाए और एक बेटे को अल्लाह ना करे दूसरे मुल्क की हुकूमत रोक ले, वहां फंस जाए, गिरफ्तार हो जाए, तो क्या हालत होगी घर की, क्या कैफियत होगी। वो सारी कैफियात थी याकूब अलैहिस्सलाम के घर में, वो सारे गम और हुज़्न थे, और उन सब उस सब गम और हुज़्न के मौके पर ईमान याकूब अलैहिस्सलाम का बुलंद ईमान अल्लाह की ज़ात पर। वतवल्ला अनहुम, और अब क्या हुआ, ये नहीं कि वहां मजमे में शोर शराबा करना शुरू कर दिया, वावेला नहीं, तवल्ला अनहुम, अपने बेटों से जवानों से अलग हो गए। अब अपने रब की तरफ, अपने रब के सामने जाना है। अब इस गम का इजहार, इस दुख और दर्द का इजहार तन्हाई में जाकर अपने रब के सामने। वतवल्ला अनहुम, याकूब अलैहिस्सलाम उन सब से अलहदा हो गए, किन से, बेटों से। वकाल या असफा अला यूसुफ, और कहने लगे हाय अफसोस। वतवल्ला वकाल या असफा अला यूसुफ, हाय अफसोस यूसुफ, हाय गम यूसुफ, है अल्लाह इस यूसुफ पर बड़ा गम, आज यूसुफ के गम ने मेरा, आज यूसुफ की, आज इस बिन्यामीन और यहूदा के गम ने यूसुफ के गम को ताज़ा कर दिया, आज दोबारा गम ताज़ा हो गया। 40 साल का अरसा बीत चुका था यूसुफ अलैहिस्सलाम को बिछड़े हुए, आज वो गम दोबारा ताज़ा हो गया। हाय अफसोस यूसुफ, हैं नए पुराने गम सारे आज याद आ गए। वब यज्जत आईनाहु मिनल हुज़्न, और आंखें सफ़ेद हो गई। वब यज्जत आईनाहु, सफ़ेद हो गई आंखें, मिनल हुज़्न, गम से। फहुआ कज़ीम, अल्लाह अल्लाह अल्लाह, इस लफ्ज़ पर गौर करो, फहुआ कज़ीम कज़ीम कज़ीम, अंदर अंदर दबना, किसी के सामने इजहार न करना, यह है कज़ीम, यह है कज़ीम। जब इंसान गम को अंदर दबाता रहता है, दबाता रहता है, दबाता रहता है, तो वो गम अंदर पकते पकते आंखें भी बसाओकात सफ़ेद हो जाती हैं। तन्हाई में रोते रहते थे, तन्हाई में अल्लाह के सामने रोते रहते थे, किसी मखलूक के सामने अपने गम का इजहार नहीं करते थे। यह है पैगम्बरों का शेवा, यह है किरदार जो मुझे और आपको समझाया जा रहा है कि अल्लाह की तरफ से आने वाले गमों को मखलूक के सामने मत लेकर जाओ, अपने खालिक के सामने लेकर जाओ, अपने अल्लाह के सामने लेकर जाओ। और जब सब ने ये देखा याकूब इस्लाम का ये सदमा और गम, तो फर्त मोहब्बत में रहम आ गया बेटों को भी, और जिन बेटों ने यूसुफ अलैहिस्सलाम को कुएं में डाला था, आज अफसोस करने लगे हाय हमसे भी गलती हुई, अब्बा का ये गम। कालू, कहने लगे तल्लाहि तफ्तहु तज़्कुरु यूसुफ, अल्लाह की कसम आप मुसलसल यूसुफ को याद करते ही रहते हैं, करते करते, हत्ता तकूना हरजन औ तकूना मिनल हालिकीन, अपने आप को बीमार कर देंगे या अपने आप को मार देंगे आप। हत्ता तकूना हरज, हरज कहते हैं दायमी बीमार को, दायमी बीमार, ला इलाज बीमार, कोई इलाज नहीं होगा फिर आपको। औ तकून मिनल हालिकीन, या अपने आप को मार देंगे आप। यूसुफ यूसुफ यूसुफ, अब देखो या अल्लाह, इधर गम का तज़किरा करें तो उन्होंने भी ये कह दिया, अब क्या कहा, कॉल, कहने लगे इन्नमा अश्कु बस्सी व हुज़्नी इलल्लाह, इन्नमा अश्कु बस्सी व हुज़्नी इलल्लाह, इन्नमा अश्कु,
मैं गिला करता हूँ, मैं शिकायत जाहिर करता हूँ, बस ही अपने गम की। अल्लाह अकबर। बस कहते हैं बहुत बड़ा गम, वह हुज़्नी छोटा गम बड़ा गम, अपनी कमज़ोरी बेबसी अपने गम की शिकायत में करता हूँ, इलल्लाही अल्लाह ही के सामने, मखलूक के सामने नहीं। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, ये किरदार है, ये किरदार नबियों का है कि हमें अपने गमों की शिकायत किसके सामने करनी है? अल्लाह के सामने। रातों को उठ उठ के अल्लाह के सामने अपने गमों की शिकायत करो। घर के अंदर अगर किसी ने सताया है, एक खातून खाना है, शोहर की तरफ से तकलीफ है, सास की तरफ से तकलीफ है, बहू की तरफ से तकलीफ है, बहन की तरफ से तकलीफ है, भाई की तरफ, अरे पड़ोस की तरफ से तकलीफ है, मत किसी मखलूक के सामने उसके तस्करे करो। अल्लाह की रजा के लिए दरगुजर करो, रातों को अल्लाह के सामने आ जाओ, ऐ अल्लाह मुझे फुलां की तरफ से तकलीफ है, इस तकलीफ से मुझे निजात दे दीजिए। व मरियम इब्नत इमरान अल्लती अहसनत फरजहा, फिरौन की बीवी, मरियम का तस्करा, फिरौन की बीवी आसिया, उसने क्या कहा? रब्बी बिनली इंदक बैतन फिल जन्ना वनजनी मिन फिरौन वनजनी मिन अल कौमी ज़ालिमीन। ऐ अल्लाह मुझे फिरौन और उसके बदअमली से ऐ अल्लाह मुझे निजात अता फरमा। हाँ, अल्लाह के सामने शिकवा कर रही है, अल्लाह के सामने कह रही है। तो सख्त से सख्त तरीन हालात आ जाएं, इन हालात को पलटने वाला सिवाय अल्लाह के कोई और नहीं है। सोचो तो सही, सोचो तो सही, वो आसिया आज की मेरी माँ, मेरी बहन, मेरी बेटी, सोचे तो सही कि आज उसके घर में ज्यादा सख्त हालात हैं या आसिया के घर के हालात ज्यादा सख्त थे, जिसका शोहर कौन था? फिरौन, वक्त का जाबिर, वक्त का जालिम, वो कोई हल्की सजाएं नहीं दिया करता था, बदतरीन सजा, और जमीन पर लिटाकर कीलें और मेखें ठोक देता था। सोचो तो सही, तसव्वुर तो करो, एक सुई चुभना गवारा नहीं है। आज बीवी को इस तरह से सताता था कि तपती धूप में लिटा देता और हाथों को और पैरों में कीले ठोक देता, यूं तड़प तड़प के जान दे दी उसने। ईमान नहीं छोड़ा उसने, ईमान नहीं छोड़ा, मूसा पर ईमान ला चुकी थी वो। ये क्यों कुरान जिक्र करता है, ये तज़किरा क्यों जिक्र करता है? ये किरदार समझाया है, आसिया का किरदार है ये। ये किस्से की किताब नहीं है, अल्लाह के वास्ते इसे समझो, ये समझो इबरत की किताब है, ये हिदायत की किताब है, इससे हिदायत हासिल करो, इसको समझो। कोई क़यामत के दिन उजर नहीं चलेगा कि मेरे घर में ऐसा माहौल था, मेरे घर में ऐसा माहौल था, मेरा माहौल दोस्त नहीं था, मेरे मुझे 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 बाप ने फलां जगह ब्याह कर दे दिया था ना, मेरा क्या कसूर था? नहीं, कोई उजर नहीं चलेगा। कोई उजर अगर करेगी, उसके सामने आसिया को लाया जाएगा, बता ना तेरा माहौल ज्यादा सख्त और बदतरीन था या आसिया का माहौल था? आसिया बिन तो मुजाहिम, कितना सख्त माहौल था उसके घर का, लेकिन फिर भी उसने जान दे दी, ईमान नहीं छोड़ा उसने। आज जरा जरा सी बात पर ईमान बेच देती हैं, ख्वाहिशात पर ईमान बेच देती हैं, अल्लाह के हुक्मों के सामने ख्वाहिशात जब आ जाएं तो ख्वाहिशात, पर्दे की कोई पाबंदी नहीं, लिबास में कोई पाबंदी नहीं, और गुफ्तगू में कोई पाबंदी नहीं, जिस तरह से चाहूं मैं गुफ्तगू करूं, गुफ्तगू में भी आजाद। बेटी आज, बहन आज गुफ्तगू में आजाद। ये कुरान सबक नहीं दे रहा है, ये कुरान किरदार नहीं सिखा रहा। ये कब जिंदगी बदलेगी अपनी, ये कब अपनी जिंदगी के अंदर इनकलाब लेकर आएगी? ये समझने की बात है। इन्नमा अश्कु बस्ती व हुज़्नी इलल्लाह व अअलमु मिनल्लाह मा ला तअलमून या बनी यज़हबु फतहस्ससु मिन यूसुफ। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। क़ुरबान जाऊँ याकूब अलैहिस्सलाम के उस यकीन पर, अल्लाह की ज़ात आली पर जो भरोसा और जो यकीन, उस यकीन का करोड़वा हिस्सा हमें मिल जाए, हमारी निजात हो जाए। क्या खूबसूरत यकीन है। ऐ बेटो, फतहस्ससु मिन यूसुफ, फतहस्ससु, जाओ तलाश करो, जाओ तलाश करो मिन यूसुफ, यूसुफ को तलाश करो, वह अखी ही, और उसके भाई को तलाश करो। यूसुफ का नाम पहले लिया, फिर भी यकीन था 40 साल गुजरने के बाद, है कहीं मिलेगा मुझे, है कहीं, ये मेरा इम्तिहान है। और उसके भाई को भी तलाश करो।
अब असबाब जैसे बनने शुरू हुए तो अल्लाह पाक ने दिल में और बात पुख्ता कर दी कि होने वाला है, मिलेगा मुझे। वला तयअसु मिन रौहिल्लाह, और अल्लाह तबारक ताला की रहमत से मायूस मत होना। इन्नहू ला ययअसु मिन रौहिल्लाह, बेशक नहीं मायूस होता अल्लाह की रहमत से, इल्ला मगर अल-क़ौमुल काफिरून, काफिर लोग ही। अल्लाह की रहमत से तो काफिर मायूस हुआ करते हैं, तुम्हें नहीं मायूस होना है, तुम्हें यकीन करना है अल्लाह तुम्हें अता करेगा। अल्लाह अकबर। याकूब अलैहिस्सलाम ने खत लिखा मिस्र की तरफ, अजीज मिस्र को खत लिखा कि ये खत है मिन याकूब सफीउल्लाह, मिन याकूब सफीउल्लाह, अल्लाह का मुंतखब, अल्लाह का बरगुजीदा याकूब, उसकी जानिब से याकूब बिन इसहाक बिन इब्राहिम की जानिब से ये खत है, मिस्र के अजीज की जानिब। और कहा हमारा घराना यहां मसाइब और आलाम और परेशानियों में मशहूर घराना है भाई, और इससे पहले मेरे दादा इब्राहिम को भी बड़ी आजमाइशों से और मसाइब और परेशानियों से गुजारा गया और उन्हें आग में डाला गया था, और फिर मेरे वालिद याकूब, मेरे वालिद इसहाक, उनको भी बड़े शदायद और मसाइब से गुजारा गया, और चचा इस्माइल जबीहुल्ला हैं, वो छुरी के नीचे आए, इन मसाइब से हमें गुजारा गया, और मेरा एक बेटा पहले गुम हो गया, बिछड़ गया यूसुफ, और आज तक मुझे उसका गम खाता है, और ये उसका दूसरा एक भाई था जिसकी वजह से मैं उसका गम बहलाता था, और ये उसके गम में मेरे लिए मेरा मदावा था, वो आपने अपने पास कैद कर लिया है। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, यो आपने अपने पास कैद कर लिया है। अल्लाह की कसम, हम लोग चोर नहीं हैं, हम चोर नहीं, हमारा घराना चोर नहीं है। ये खत था याकूब अलैहिस्सलाम का, और यूसुफ अलैहिस्सलाम ने जब इस खत को देखा तो कांप उठे, लरस गए, इस खत को देखकर पढ़कर कांप गए। और फिर चूंकि ये वही वक्त था अल्लाह की जानिब से बताने का, और इज़्ने इलाही था, अब बताओ, अब यूसुफ अलैहिस्सलाम से भी बर्दाश्त नहीं हुई, फट पड़े, बोल पड़े, अल्लाह अकबर, बोल पड़े, हल आलिम तुम मा फाल तुम भी यूसुफ, तुम्हें पता है तुमने यूसुफ के साथ क्या किया था और उसके भाई के साथ। इज अंतुम जाहिलून, जब तुम नादान थे हमारे मकाम से, हमारे मर्तबे से, तुम्हें पता है तुमने क्या किया था यूसुफ के साथ। यूसुफ अलैहिस्सलाम का ये कहना था तो एकदम हक्के बक्के हो गए, ये बादशाह मिस्र और यूसुफ, यूसुफ तो कुएं में हमने डाला है वहां किनान में, ये कैसे यूसुफ को जानता है। एकदम से जब चेहरे को देखा, नजर पड़ी, कुछ शनाख्तें कोई अलामतें, फौरी बात आ गई कि हुई तो यूसुफ ही लगता है। अल्लाह अकबर। कालू इन्नका लअंत यूसुफ, कहने लगे आप यूसुफ हैं। قال انا يوسف وهذا اخي, हाँ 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 मैं यूसुफ हूँ और ये मेरा भाई है, ये मेरा भाई है। قد من الله علينا, ये अल्लाह ने हमारे ऊपर एहसान किया है, अल्लाह ने हमारे ऊपर एहसान किया है, अल्लाह ने एहसान किया है। ये नहीं कहा ये मेरा कमाल है भाई, ये अल्लाह ने एहसान किया है, ये अल्लाह ने एहसान किया। तो ये इस घराने पर मसाइब जो आए हैं, इन मसाइब को सुनो, देखो, और ये किरदार है के मसाइब पर याकूब अलैहिस्सलाम का किरदार अपनाओ, यूसुफ का किरदार अपनाओ। अब उन अल्फाज में फिर गौर करो, तीसरी बार इन बरादरान का जब याकूब अलैहिस्सलाम की के हुक्म से जाना था कि अब जाओ जाओ बेटा जाके तलाश करो, मिलेगा तुम्हें यूसुफ, मिलेगा और भाई भी आज़ाद हो जाएगा, जाओ मैं पीछे दुआएं करता हूँ। ये एक बाप का काम बुलंद किरदार होता है कि मैं मेहनत करता हूँ, दुआएं करता हूँ, दुआओं से रुख्सत किया जाओ।
फलम्मा दखलू अलैहि अल्लाह अकबर, तीसरी बार जब पहुंचे मिस्र में, कालू आके कहने लगे, या अय्युहल अजीज, ए अजीज मिस्र, मस्सना व अहलना, हमें तकलीफ पहुंची है, वह अहलना और हमें और हमारे घर वालों को भी, अज़ुर तकलीफ पहुंची, कहत साली एक अलग मुसीबत, ऊपर से बचपन से यूसुफ की जुदाई का गम एक अलग मुसीबत। नादिम तो थे ही थे, फिर आपने एक भाई और कैद कर लिया, ये अलग मुसीबत। वजेना भी बेजातिन मुजातिन फाउफिलन अलकैला, हम लेकर आए हैं एक बहुत घटिया सा सामान कि ये सामान, ये पूंजी, ये पैसे लें और हमारे भाई को आजाद कर दे। ये नजराना लेके आए थे, बिन्यामीन की खुलासी के लिए फिदिया लेकर आए थे। वजेना, और हम आए हैं बेबेदातिन मुजातिन, बेजा पूंजी, सामान, घटिया सा सामान, मुजातिन नकम्मा सा, यकीनन इसकी कीमत नहीं है, हमारा भाई बहुत कीमती है, बहुत कीमती है। लेकिन फाउफिलनल कैला, एक तो हमें पूरा पूरा सामान भी दे दें, गल्ला भी दे दें, वो भी मुसीबत है हमारे घर में। और तसद्दक अलैना, एहसान कीजिए हमारे ऊपर, इन्नल्लाह यज्जिल मुतसद्दिकीन, बेशक अल्लाह तबारक ताला एहसान करने वालों को, सदका करने वालों को अल्लाह पाक बहुत बहुत बदला दिया करता है। यूसुफ अलैहिस्सलाम से रहा न गया, बोल पड़े, قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف, तुम जानते हो, अरे तुम जानते हो तुमने क्या किया था यूसुफ के साथ, वह अखी और उसके भाई के साथ तुम क्या करते थे बचपन में, इज अंतुम जाहिलून, जब तुम क्या थे, बोलो, हाँ हाँ, इस लफ्ज को समझो, इस लफ्ज को समझो, इस लफ्ज को समझो, ये बुलंद किरदार समझो, भाई भाई का किरदार क्या होता है, छोटा भाई बड़े के लिए कैसा हो, इज अंतुम जाहिलून, अरे जब तुम मेरे मकाम को नहीं समझते थे, जब तुम माजूर थे, नहीं समझे, हाँ ये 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 उर्दू की नादानी नहीं है, जब तुम बड़े जाहिल लोग हो, तुम बड़े बेवकूफ परले दर्जे के थे तुम, ना इज अंतुम जाहिलून हकी, तुम मेरे हक को नहीं समझते थे ना, तुम्हें नहीं पता था कि मेरा बुलंद बड़े होके मुझे क्या मकाम मिलेगा, इसलिए कि उस वक्त मकाम तुम्हारे ऊपर जाहिर नहीं था, और अगर मकाम वो जाहिर होता तो यकीनन तुम मेरे साथ ऐसा ना करते। तो साथ उजर बयान कर दिया, कालू, वो कहने लगे ताज्जुबन, इन्नकल अंत यूसुफ, आप यूसुफ हैं, काल अना यूसुफ वहाजा अखी, हाँ हाँ मैं यूसुफ हूं, ये भाई है, कद मन्नल्लाहु अलैना, अल्लाह अकबर, कोई कमाल नहीं है अपना भाई, कोई कमाल नहीं है, इन्नहु मय्यत्तकी वयस, ये अल्लाह का एहसान है, अल्लाह का एहसान है, कोई फख्र की बात नहीं है। जेलों से गुजरा, जेलों की संगलाखों के पीछे रहा 7 साल 8 साल का जमाना, बाज ने कहा 11 साल का जमाना, 13 साल का जमाना, जो वल्लाहु आलमु, अल्लाह जानता है, एक तवील जमाना जेल में गुजरने का, जेल की एक एक दिन और एक एक रात इंसान के लिए घटन और मुश्किल तरीन मराहिल हैं, उन सब मराहिल से गुजरे, और फिर इसी तरह से अजीज मिस्र के घर के अंदर वो पलना, वो औरतों के हमलों का होना, और फिर उससे पहले कुएं के अंदर की वो तारीकी रातें, फिर काफले वालों का फरोख्त करना, फिर उससे पहले बरादरान के थपेड़े चमाटें, वो सब बातें, सब सब सब, मन अल्लाह अलैना, अल्लाह का एहसान है, अल्लाह का एहसान है, अल्लाह का एहसान है, अल्लाह का एहसान है, किसी भी जगह पर किसी तकलीफ को जिक्र नहीं किया, अल्लाह का एहसान, अल्लाह का एहसान है, अल्लाह अकबर। बस इतनी तक बात नहीं है, अगली बात सुनो, अगली बात सुनो मेरे दोस्तों, बुजुर्गों, माओ बहनों, और इसको अपने पल्ले में लिख लो, अपने घरों में दीवारों पर नक्श कर लो, नक्श कर लो, लिख कर लगा दो, लिख कर लगा दो। हाँ, घरों में क्या क्या फ्रेमें लगा के उल्टे सीधे बुत लगे हुए होते हैं, देखो कुरान क्या कहता है, इन्नहु मय्यत्तकी वयस्बिर, ये अल्लाह का एहसान है, और ये जो बुलंद मकाम मुझे मिला है, इन्नहु मय्यत्तकी, ये हर उस शख्स को मिलेगा, मय्यत्तकी, जो गुनाह से बचेगा, वयस्बिर, और सबर क्या करेगा, अल्लाह।
तकवा और सबर। जी जी, अल्लाह का डर दिल में रखे, अल्लाह का डर हर आन हर घड़ी दिल में रखे। कितने बुलंद मुतालबात आए औरतों के, लेकिन तकवा था। यसबिर, सबर करते रहे, मसाइब पर सबर करते रहे। तो अगली बात, फइन्नल्लाहा ला युदीउ अजरल मुहसिनीन, अल्लाह पाक मेहनत करने वालों के अजर को कभी जाया नहीं किया करता। मेहनत करो, मेहनत का फल अल्लाह तुम्हें देगा। हसद न करो, हसद न करो, हसद न करो, घर के अंदर भी हसद न करो। मत हसद करो दूसरे की तरक्की पर, दूसरे की कामयाबी पर, दूसरे की बुलंदी पर मत हसद करो, दूसरे की औलाद की कामयाबी पर मत हसद करो। इन्नहु मैयत्तकी व यस्बिर, तकवा पैदा करो, सबर पैदा करो, अल्लाह तुम्हें भी बुलंदी अता करेगा। जिसको अल्लाह ने बुलंदी दी है उसकी अल्लाह के साथ कोई रिश्तेदारी नहीं है, कोई रिश्तेदारी नहीं है। अल्लाह ने कानून बयान कर दिया, इतनी पर बात बस नहीं है। अगर इतनी पर कहा दिया जाता इन कद मन्नल्लाहु अलैना, अल्लाह ने हमारे ऊपर एहसान किया, बात पूरी हो गई थी। अगला जुमला क्यों बढ़ाया? इसलिए कि ये सुन्नतुल्लाह है, ये अल्लाह का कानून है, अल्लाह का ज़ाबिता है। इन्नहु मैयत्तकी व यस्बिर, कि जो भी तकवा इख्तियार करेगा और जो भी सबर करेगा अल्लाह पाक उसको बुलंदियां अता करेगा। बुलंदी और उरूज के लिए ये दो सिफात हैं, ये याद रख लो, नक्श कर लो इनको अपने पास, नोट कर लो अपने पास, ये बुलंदी की सिफात है। प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान, इन अल्लाह यरफ़ाउ बिहादल किताब अक़वामन, अल्लाह पाक इस किताब के जरिए से उरूज अता करता है, बुलंदियां दिया करता है। फ़इन्नल्लाहा ला युदीउ अजरल मुहसिनीन, नेक काम करने वालों को, मेहनत करने वालों की मेहनतों को अल्लाह जाया नहीं किया करता। अल्लाह अकबर। और जब आदमी सबर करता है, तकवा इख्तियार करता है, फिर वो जो दुश्मन होते हैं वो सामने हाथ बंधे हुए आ जाते हैं। देखो अब आगे देखो, कालू तल्लाहि लकद आसरकल्लाहु अलैना, अल्लाह की कसम, अब ये जुर्म का इकरार किया आज बरादरान ने, अल्लाह की कसम, लकद आसरकल्लाहु अलैना, लकद आसरकल्लाहु अलैना, अल्लाह तबारक ताला ने तरजीह दी, अल्लाह ने खूब तरजीह दी, आसरका आपको तरजीह दी अल्लाह ने, आपको हमारे ऊपर। व इन कुन्ना लखातिन, बेशक हम ही खताकार थे, हम ही खताकार थे। मुझे ये बताओ, दूसरा मुल्क है, इख्तियार है, इक्तदार है यूसुफ अलैहिस्सलाम के पास, पकड़ो इनको, गिरफ्तार करो, जेलों में बंद करो, मुझे कुएं में डाला था, थप्पड़े मारी थी, अजियत दी थी, बाप से जुदा किया था, उस जुदाई के नतीजे में मैं फिर मिस्र में पहुंचा, और जुदाई के नतीजे में फिर मैं जेल में बंद हुआ। बंद करो इनको, अब्बा को तो मैं बुला लूंगा, बंद करो इनको। एक हाल तो ये था, समझे जी। लेकिन बुलंद किरदार के मालिक ऐसे नहीं किया करते। बुलंद किरदार के जो मालिक होते हैं, क्या ऐलान किया, ला तसरीब अलैकुमुल यौम, ला तसरीब अलैकुमुल यौम, आज आप पर किसी किस्म की गिरफ्त नहीं करूंगा, ला तसरीब, कोई गिरफ्त नहीं है अलैकुम, आप पर, अल यौम, आज के दिन। यग़फिरुल्लाहु लकुम, अल्लाह तुम्हें माफ करे, अल्लाह तुम्हें माफ करे, मैंने माफ कर दिया है। वहुवा अरहमुर राहिमीन, और वो खूब रहम करने वाला है। ये है बुलंद किरदार, ये समझाया जा रहा है, ये किरदार अपनाओ। बात समझे जी। अब यहां एक बात और कहना चाहता हूं, बड़ी तवज्जो से इस बात को ज़हन नशीन फरमाइए। लकद कान फी यूसुफ व इख्वतिही आयातन लिस्साइरीन, किस्सा यूसुफ और बरादरान यूसुफ के किस्से में निशानियां हैं पूछने वालों के लिए, हैं जी निशानियां। अब ये निशानियां भी आ गई हैं, प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का हाल और यूसुफ अलैहिस्सलाम का हाल बराबर बराबर है, इसलिए भी आपको ये किस्सा सुनाया तसल्ली के लिए। कैसे? यूसुफ अलैहिस्सलाम को अपने मुल्क से बदर होना पड़ा, छोड़ना पड़ा, दूसरे मुल्क में जाना पड़ा, वहां जाके कुव्वत हासिल हुई, इख्तदार हासिल हुआ,
ताकत हासिल हुई, और फिर जिन्होंने मुल्क से निकाला था, निकलने पर मजबूर किया था, वो सब के सब सामने आ गए, हाथ बांध के सारे क्या हो गए, खड़े हो गए। यही हाल आपके साथ भी होने वाला है। आपको यहाँ से जाना पड़ेगा, बाहर जाएंगे आपको ताकत मिलेगी, इख्तदार मिलेगा, एक दिन ये सब के सब आपके सामने हाथ बांध के खड़े होंगे, फिर आप यही जुमला कहेंगे ला तसरीब अलैकुम अल्यौम। और वो जुमला आपने फिर कहा फतेह मक्का जब हुआ था, नहीं समझे? 13 साल तकलीफों के गुजारे आपने मक्का में, और फिर आपने हिजरत की, और हिजरत पर मजबूर कर दिया गया, और फिर आप मक्का तशरीफ मदीना तशरीफ ले गए, और फिर वहां से इख्तदार आप अलैहिस्सलाम को मिला, और एक बहुत बड़ी जमईयत और एक बहुत बड़ी फौज 10,000 की लेकर आप मक्का मुकर्रमा फातिहाना दाखिल हुए, और आज सब के सब हाथ बांध के सामने खड़े थे। आज जो चाहें आप उनके खिलाफ फैसला कर सकते हैं। आपने वही जुमला फरमाया जो यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कहा था ला तसरीब अलैकुम अल्यौम, आज तुमसे कोई मुआवजा नहीं करूंगा। ये है बुलंद किरदार भाई। तो ये सूरह यूसुफ इसलिए सुनाई जाती है, ये सूरह यूसुफ इसलिए कुरान में है भाई। हमारे उस्ताद फरमाया करते थे भाई सूरह यूसुफ तो आपको ये भी समझाती है कि एक गुलामी की जिंदगी से खुलासी हासिल करके इख्तदार पर कैसे आना है। ये तो असेंबली हाल में पढ़ने की सूरत है भाई, ये तो असेंबली हाल में पढ़ने की सूरत है। तो वहां तो अंग्रेज का कानून पढ़ेंगे, कुरान क्यों पढ़ेंगे हम? वहां तो वो पढ़ेंगे, मजबूरी में कुरान की तिलावत कोई कर लेते हैं मजबूरी में, एक आध या किसी जनाब तकरीब का आगाज कुरान की तिलावत से हो जाए मजबूरी में। पता है ना कि इस पर अगर हम अमल करेंगे तो फिर सरकार नाराज हो जाएगी, जुल्म है भाई। थी तो कुरान ऐसी रहनुमा किताब है जो आपको दुनिया में जीना सिखाती है, आखिरत की रहनुमाई तो है ही है, ये दुनिया में भी जीना आपको सिखाती है, ये दुनिया में भी आपको उरूज सिखाती है, तरक्की सिखाती है, दुनिया में आपने कौमों पर गालिब कैसे होना है। आज जालिम दुनिया, आज गैर मुस्लिम अकवाम, आज यहूद नसारा इसीलिए तो आपको कुरान की तरफ नहीं आना आने देते, उसे पता है कि अगर ये मुसलमान कुरान पर आ गया है तो फिर ये गलबा इसी का है। फिर وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنْتُم مُؤْمِنِينَ, غلبہ تمہارے مقدر میں ہے لیکن ان كنتم مؤمنین, ایمان تو لو پہلے, ایمان تو لو, ایمان تو لو۔ اللہ اکبر۔ اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه ابي ياتي بصير۔ بتاؤ کیا خوشی کا مقام ہوگا, اب کیا خوشی کا مقام ہوگا, معافی تلافی ہو گئی, صلح صفائی ہو گئی, सुभान अल्लाह, चलो जी ठीक है, हो गया काम सारा। इधबो भी कमीसी, अब ये मोजज़ा है या यूसुफ अली सलातुसलाम मोजज़ात, चलो ये मेरी कमीज है ये ले जाओ, और ये इधबो भी कमीसी, ये भी अल्लाह का हुक्म था इसी तरह से, ले जाओ मेरी कमीज और मेरा कुर्ता हाजा फालकूहू, और इसे डालो अला वजह अभी मेरे अब्बा जी के चेहरे पर, या थी बसीरा तो उनकी बसारत वापस आ जाएगी, नाबीने हो गए थे। वातूनी भी अहलिकुम अजमाइन, और सबको लेकर यहां मेरे पास आ जाओ। अब ये वो किस्सा हो गया पूरा कि भाई ये शाम से मिस्र में कब कैसे मुंतकिल हो गए, बात समझे जी। तो वलम्मा फसलत अलईरु काल अबूहुम इन्नी लअजिदु रीह यूसुफ लौला अन तुफन्निदून, सुभान अल्लाह। वलम्मा फसलत अलईरु, अब मिस्र से खुशी खुशी ये सारे चले, अब वो जो भाई रह गया था ना वो भी तैयार हो गया, आगे आगे वो था, इसलिए कि पता चल गया ना तो यूसुफ भी मिल गए, अब तो सारे आएंगे वापस। काल अबूहुम, तो इधर याकूब अलैहिस्सलाम, जैसे वो वहां से चले इधर याकूब अलैहिस्सलाम यहाँ शाम में जब बैठे हुए थे, और अपने पोते नवासे पड़पोते आसपास जितने भी बच्चे थे, قال ابوهم, कहने लगे इन्नी لأجد ريح يوسف, मुझे आज यूसुफ की खुशबू आ रही है। अल्लाह अकबर, لولا أن تفندون, अगर तुम मुझे ये न कहो कि सिठिया गए हो,
सिठियाया हुआ न समझो, तो मुझे आज कुछ खुशबू आ रही है यूसुफ की। तुफन्निदुन, तुफन्नद, सिठिया जाना। अल्लाह अकबर, बुढ़ापे की वजह से कि ये बहकी बहकी बातें कर रहा है। तुम ये अगर न कहो तो मुझे खुशबू आ रही है। कालू तल्लाही इन्नक लफी दलालिकल कदीम, सब ने कहा इन्नक, अल्लाह की कसम इन्नक लफी दलालिकल कदीम, आप वो पुरानी गलती पर है। यूसुफ, यूसुफ कहाँ, यूसुफ कहाँ, जमाना बीत गया, यूसुफ कहाँ है। अल्लाह अकबर। वो शेख सादी कहते हैं क्या अजब है, क्या अजब है, क्या अजब है, किनान के कुएं में यूसुफ पड़ा हुआ खुशबू न आई, और मिस्र से काफिला चला तो यूसुफ की खुशबू आ गई। ये है, इसको कहते हैं इज़्ने इलाही, ये इज़्ने इलाही है। फलम्मा अंजा अल बशीर, काफिला तो पीछे है, एक आगे एक आदमी को आगे भेज दिया, जाओ जाके उनको बताओ। और तेज रफ्तार आदमी को भेज दिया जाता था, तेज रफ्तार सवारी एक घुड़सवार को भेज दिया जाता। फलम्मा अंजा अल बशीर, आया एक बशीर खुशखबरी सुनाने वाला, और उसने आके कहा कि मिल गए यूसुफ भी, और वो मिस्र के बादशाह, वो जिसके पास गल्ला लेने जाते हैं वही तो यूसुफ है। सब अलकाहु अला वजही, यूसुफ अलैहिस्सलाम के चेहरे पर आके, याकूब अलैहिस्सलाम के चेहरे पर वो डाली कमीज, फरतद बसीरा, उनकी बिनाई वापस आ गई, एकदम फरते खुशी में कहने लगे, अलम अकुल लकुम, याकूब कहने लगे मैंने नहीं कहा था तुमसे, इन्नी आलम, मैं अल्लाह के मुतालिक वो जानता हूँ, मिन अल्लाह मा ला तअलमून, जो तुम नहीं जानते। कालू कहने लगे, अब सब ने, अब सब आ भी गए, इतने में सारे पहुंच आए, अब्बा जी गले लगे, लिपटे, रोए दोए सब। कालू या अबाना, अब्बा हमारे माफ़ कर दीजिए, इस्तग़फिर लना ज़ुनूबना, हमारे गुनाहों की अल्लाह से माफ़ी मांगिए, इन्ना कुन्ना खातिईन, हम ही ख़ताकार हैं, यूसुफ के मामले में हमने ख़ता किए। सौफ़ा अस्तग़फिरु लकुम, कहा याकूब अलैहिस्सलाम ने मैं इस्तग़फार करूँगा तुम्हारे लिए, इन्नहु हुवल ग़फ़ूरुर रहीम, बेशक वो बख्शने वाला मेहरबान है। समझे जी, इन मैं करूँगा, करूँ मैं इसलिए कहा, इसलिए कि ये ख्याल था कि यूसुफ आएगा उससे पूछूंगा कि उसने माफ़ किया या नहीं किया, इसलिए कि हुकूकुल इबाद है। और दूसरा ये भी था कि रात को तहज्जुद में करूँगा। फलम्मा दखलू अला यूसुफ आवा इलैही वकाल अदखुलू मिस्र इंशा अल्लाहु आमिनीन। अल्लाह अकबर, क्या टाइम हो गया, क्या करें, थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। चलो, फलम्मा दखलू अला यूसुफ, अब ये चौथी आमद है, अब ये सारा यहां से काफिला सब अपने खानदान को लेके चले। फलम्मा दखलू अला यूसुफ, यूसुफ अलैहिस्सलाम के पास पहुंचे, आवा इलैही अबवैही, यूसुफ अलैहिस्सलाम ने ठकाना दिया, इज्जत दी अपने माँ बाप को, अपने याकूब अलैहिस्सलाम को, और वालिदा जो सौतेली वालिदा थी। वकाला कहने लगी उदखुलो मिस्र इंशा अल्लाह, अब दाखिल जाओ मिस्र में अल्लाह के ने, अल्लाह की चाहत, अगर अल्लाह ने चाहा, या आमिनीन, अमन के साथ। ये इंशाल्लाह तबर्रुकन, एक एक इंशाल्लाह तालीकन होता है, एक तबर्रुकन होता है। इंशाल्लाह तालीकन का मतलब ये होता है कि अगर अल्लाह ने चाहा तो ऐसा होगा, अगर अल्लाह ने नहीं चाहा तो नहीं। ये इंशाल्लाह यकीनन, आप नमाज पढ़ेंगे इंशाल्लाह अगर अल्लाह ने चाहा तो, ये इंशाल्लाह तबर्रुकन होता है। मतलब ये है कि इंशाल्लाह अल्लाह ने चाहा तो मैं पढ़ूंगा, तो अल्लाह तो चाहता ही है कि तुम नमाज पढ़ो भाई, क्यों अल्लाह नहीं चाहता, तो चाहता है आप रोज़ा रखोगे इंशाल्लाह, अल्लाह तो चाहता है, इसको कहते हैं इंशाल्लाह तबर्रुकन। वरफ़ा अबवैही अलल अर्श, और बुलंद किया अपने माँ बाप को अर्श पर, तख्त शाही पर बिठाया, वखर्रू लहू सुज्जदा, और सब के सब ने तज़ीम की यूसुफ अलैहिस्सलाम की। ये सजदा मुराद नहीं है, तज़ीम। वकाला कहने लगे यूसुफ अलैहिस्सलाम, या अबती अब्बा जी, हाजा तअवीर रुया या बिन कब, ये है उस ख्वाब की ताबीर, कद जअलहा रब्बी हक्का, रब ने इसको हक करके दिखा दिया, कि जो जो देखा था कि सूरज और चांद क्या कर रहे हैं, सजदा कर रहे हैं, और सितारे जो ना वो क्या कर रहे हैं, सजदा कर रहे हैं। ये आज पूरा हो गया कि आज भाई सब के सब जो ना वो हाथ बांध के खड़े हैं, आदाब बजा ला रहे हैं, और वालिदैन भी। ए वक़द अहसन अभी इद अखरजनी, और मेरे रब ने मेरे ऊपर एहसान किया, इद अखरजनी मिन सिजन, मुझे जेल से उसने रिहा किया। देखो, जेल में ले जाने का तज़किरा ही नहीं किया, नहीं, जेल से रिहा किया, अल्लाह के एहसानात गिनवा रहे हैं। समझे जी,
वजह अभी को मिनल बद, और अल्लाह पाक आपको एक दूर देहात से उठा के ले आए यहाँ मेरे साथ। व मिन बाद अन नज़ग़ शैतान, और बाद इसके के शैतान ने डाल दिया था मेरे और मेरे भाइयों के दरमियान में अदावत को डाल दिया था, अल्लाह ने उसको भी दूर कर दिया। इन रब्बी लतीफुल लिमा यशा, मेरा परवरदिगार खूब जानता है, बारीक बीन है जो चाहता है। इन्नहु हुवल अलीमुल हकीम, वो जानने वाला और हिकमतों वाला। अब देखो आगे दुआ क्या है, ये बुलंद किरदार नबियों का, और दुआ सुनो। रब्बे कद आतैतनी मिनल मुल्क, ए मेरे परवरदिगार तूने बड़ी मुल्क मुझे सल्तनत भी दे दी। वअल्लमतनी मिन तअवील अल अहादीस, ए अल्लाह तूने मुझे सिखा दिया मिन तअवील अल अहादीस, बातों को सही कल पर बिठाना या ख्वाबों की तअवील। फातिरस समावाति वल अर्ज, ए आसमानों और जमीनों को बनाने वाले अल्लाह, अंत वलीही फिद दुनिया वल आखिरा, ए अल्लाह तू ही मेरा काम बनाने वाला है दुनिया में भी और आखिरत में भी। ए अल्लाह अब एक चाहत रह गई है, तवफ्फनी मुस्लिमन, ए अल्लाह मेरा खात्मा इस्लाम पर करना। यह है बात, तवफ्फनी मुस्लिमन, ए अल्लाह मुझे मौत देना इस्लाम पर। वालहिक़नी बिस्सालिहीन, और नेकोकारों में मुझे शुमार कर दे। समझे जी, ज़ालिका मिन अम्बाइल ग़ैब, अब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत पर दलील। ज़ालिका, ये सारा किस्सा मुकम्मल हो गया अपने तमाम अज्जा के साथ। अब आखिर में इस पूरे सूरत के खुलासे के तौर पर चंद मज़ामीन आ रहे हैं। ज़ालिका मिन अम्बाइल ग़ैब, फरमाया ये ग़ैब की बातें थी। नूही इलैका, हमने आपको बता दी। वमा कुंत लदैहिम, आप नहीं थे उनके पास। इज अजमउ अमरहुम, जब वो आपस में मशवरा कर रहे थे। वहुम यमकुरून, और जब वो तदबीरें कर रहे थे यूसुफ अलैहिस्सलाम के खिलाफ। वमा अक्सरुन नास वलव हरस्त बिमुमिनीन, वमा अक्सरुन नास, इतनी सारी बातों के बाद, दलाइल समझाने के बाद, अक्सर लोग ईमान नहीं लाएंगे। वलव हरस्त, अगरचे आप हिर्स भी करें, चाहें भी, जब भी अक्सर लोग ईमान नहीं लाएंगे, परेशान ना हो। वमा तसअलुहुम अलैहि मिन अज्र, तसल्लियाँ हैं ए नबी, आप क्या खूबसूरत तसल्लियाँ। वमा तसअलुहुम अलैहि मिन अज्र, और आप उनसे कोई अजर नहीं मांगते। इन हुवा इल्ला ज़िक्रुन लिल आलमीन, ये तो नसीहत है जहान वालों के लिए। वकअय्यिन मिन आयतिन, बात रही निशानियों की और दलाइल की। वकअय्यिन, और कितनी निशानियाँ आसमानों में और ज़मीनों में। यमुर्रून अलैहा, जिन निशानियों के पास से ये लोग गुजरते हैं मक्का वाले। वहुम अन्हा मुअरिज़ून, ये लेकिन उन निशानियों को देख के ये एराज कर जाते हैं। आज मैं और आप कितनी निशानियों से नहीं गुजरते रोजाना, कितनी लाशों के पास से गुजरते हैं, ये नहीं देखते ये मौत, ये निशानी नहीं है हमारे लिए। वमा युमिनु अक्सरहुम बिल्लाह, और फरमा अक्सर अल्लाह पर ईमान नहीं रखते। इल्ला वहुम मुशरिकून, शिर्क करते हैं, शिर्क करते हैं। मसाइब में जब फंसते हैं अल्लाह को पुकारते हैं, जब मसाइब से निकलते हैं तो कहते हैं ये मेरा कमाल है, मेरा कमाल है, मेरा। यूसुफ अलैहिस्सलाम का किरदार देखा है, मसाइब से निकले तो क्या कहा, ये मेरे अल्लाह का एहसान है, अल्लाह का एहसान है। अफ आमिनू अंतातियहुम गाशियतुन, क्या ये ईमान जब लाएंगे, जब आए कोई आफत अल्लाह के आज़ाब की। अवतातियहुमुस्साअ, या आए क़यामत बग़तन अचानक। वहुम ला यशऊरून, और इन्हें शऊर ही ना हो। कुल, कह दीजिए आखिरी बातें, आखिर आखिर की बातें। हाज़िही सबीली, ये मेरा समझाने का अंदाज। हाज़िही सबीली, ये है मेरा रास्ता। अदउ इलल्लाही, मैं अल्लाह की तरफ दावत देता हूँ, ये मैं दलाइल से समझाता हूँ। अला बसीरतिन, खूब बसीरत के साथ समझाता हूँ, दलाइल के साथ समझाता हूँ। आना मैं भी, व मन इत्तबअनी, और जो मेरी इत्तबा करने वाला है, उन सब का यही रास्ता है, उन सब का यही काम है, ये किसी ख़ास तबके का काम नहीं है। वह सुबहानल्लाही, और अल्लाह बुलंद वाला है शुरका से, उसका कोई शरीक नहीं। वमा अना मिनल मुशरिकीन, और ना ही मैं शिर्क करने वालों में से हूँ। वमा अरसलना मिन क़ब्लिक इल्ला रिजालन नूही इलैहिम, और आपसे पहले भी हमने नहीं भेजा। वमा अरसलना, नहीं भेजा मिन कबले का आपसे पहले, इल्ला मगर, रिजालन मर्दों ही को हमने, इंसानों ही को हमने रसूल बनाकर भेजा। मर्दों को, औरतों को रसूल नहीं बनाया, जिन्नों को रसूल नहीं बनाया, मलाइका को रसूल नहीं बनाया। नूही इलैहिम, हाँ हम वही करते हैं। मिन अहलिल कुरा, और रसूल हमेशा जमीनों में होते हैं, आसमानों में रसूल नहीं होते। अफलम यसीरू फिल अर्द, क्या ये जमीन में घूमते फिरते
नहीं है। फयंजुरु, देखें तो सही, कई फकाना आकिबतुल लदीन मिन क़ब्लिहिम, क्या अंजाम रहा उन लोगों का जो इनसे पहले गुजरे हैं। कौम आद के तज़किरे गुजरे, कौम समूद के तज़किरे गुजरे, कौम मदियन के तज़किरे गुजरे, कौम लूत के तज़किरे गुजरे। वला दारुल आखिरतु खैर, और आखिरत का घर बेहतर है। लिल्लदीन तक़ौ, उन लोगों के लिए जो गुनाहों से बचने वाले हैं। अफला ताकिलून, इतने सारे दलाइल के बाद भी तुम्हें नहीं समझ में आती। हत्ता इदस्तई असर रसुल, और गुज़िश्ता उम्मतों के हालात तो ये थे, यहाँ तक के इतने मसाइब आए। इदस्तई असर रसुल, यहाँ तक के सख्तियाँ जब रसूलों पर आने लगी। वज़न्नु अन्नहुम कद कुज़िबु जाअहुम नसरुना, वज़न्नु, और वो गुमान करने लगे। अन्नहुम कद कुज़िबु, कौमों ने गुमान करना शुरू कर दिया। अन्नहुम कद कुज़िबु, कि उनके साथ झूठ बोला गया है, अब अल्लाह की मदद नहीं आएगी। इस कदर इंतहा को हो गए मसाइब के कौमों का ये ख्याल हो गया कि रसूलों के साथ जो अल्लाह की मदद के वादे थे वो शायद पूरे नहीं होंगे। ऐसे हालात आए जब, तो जाअहुम नसरुना, फिर हमारी मदद आई। तो अब ये इशारा था कि मक्का में 13 साल जो आपके गुजरने हैं वो मसाइब आएंगे आप पर। फिर फनुज्जी अमन नशा, जैसे कि हमने चाहा हमने निजात दी। वला युरद्दु बासुना अनिल कौमिल मुजरिमीन, और फिर याद रखना हम नहीं वापस करते अपनी सजा को, अपने अजाब को मुजरिमों से। लकद कान फी क़िसस क़ससहिम, यकीनन यकीनन, लकद कान फी क़ससहिम, इन किस्सों के अंदर, अम्बिया और उमम साबिका के किस्सों के अंदर, इबरतन इबरत है, निशानियाँ हैं, किसके लिए? लिउलिल अलबाब, लेकिन अकल वालों के लिए। निशानियां हैं किसके लिए? अकल वालों के लिए, जो हसल अकल हासिल। हाँ, मा काना हदीसन युफ्तरा, अरे भाई ये कुरान कोई घड़ी हुई बात नहीं है। मा काना हदीसन, ये ऐसी बात नहीं है, युफ्तरा, जो घड़ी गई हो। वलाकिन तस्दीक अल्लदी, लेकिन ये तस्दीक करने वाला है अल्लाह का कलाम। अल्लदी बैन यदई, जो गुज़श्ता कलाम गुजरा है, तौरात इंजील और गुज़श्ता कौमों के हालात। व तफ़सील कुल्ली शई, और हर शय को खोल खोल के बयान करने वाला अल्लाह का कलाम। व हुदन, और ये हिदायत का जरिया है। वह रहमतन, और ये रहमत का जरिया है। लिक़ौमिन युमिनून, उन लोगों के लिए जो ईमान रखेंगे। अल्लाह पाक हमें अमल की तौफीक दे भाई सबको। अल्लाहु अकबर, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिही व सहबिही व उम्मती अजमाईन। अल्लाहुम्मा इन्ना नस्अलुका अल-हुदा वत-तक़ा वल-अफ़ा वल-ग़िना, अल्लाहुम्मा इन्ना नऊज़ु बिका मिनल फितन मा ज़हर मिन्हा व मा बतन। अल्लाह हम सब की इस मजलिस को कबूल फरमा, अल्लाह हम सब के गुनाहों को माफ़ फरमा, अल्लाह हम सब की कोताहियों और लर्ज़ों को माफ़ फरमा। अल्लाह सूरह यूसुफ का नूर हम सब को अता फरमा। अल्लाह इसकी एक एक आयत के अंदर, अल्लाह जो अहकाम हैं, अल्लाह जो अहकाम हैं, अल्लाह जो हिदायत हैं, अल्लाह उन सब पर हमें अमल की तौफीक नसीब फरमा। अल्लाह बुलंद अखलाक और किरदार याकूब अलैहिस्सलाम का, यूसुफ अलैहिस्सलाम का, अल्लाह वो सब किरदार अल्लाह हमें अपनाने की तौफीक नसीब फरमा। अल्लाह अल्लाह इस कुरान के साथ हम सब को सच्ची मोहब्बत नसीब फरमा। अल्लाह ज़ौक नसीब फरमा, मेहनत की तौफीक अता फरमा, घरों में मेहनत करने की तौफीक नसीब फरमा। अल्लाह रोज़ सुबह शाम पढ़ने की तौफीक अता फरमा, दिन रात तिलावत करने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह हमारी इस मेहनत को कबूल फरमा। अल्लाह इस मेहनत के असरात पूरी दुनिया में आम फरमा। अल्लाह बुजुर्गों का आना, माँ बहनों का आना अपनी बारगाह में कबूल फरमा। व सल्लल्लाहु तआला अला खैरि खल्क़िही मुहम्मद व अला आलिही व सहबिही अजमईन।